everyone, this is your science educator Smriti and welcome to An Academy. I hope everyone is doing good. So this is my little introduction. Like I said, I am your science educator on this channel, Class Apart. I hope you have already subscribed to this channel for all the updates. And yes, I've done masters from Jamia Hamdard and my bachelor's in physics and chemistry from Delhi University. I have more than 6+ experience now, and from 6 to 12th classes, and mentor over thousands of students. And now I am here to clear all your doubts. Let's begin. Okay, so we have already done from chapter 1 to chapter 9. Right, we have done all the 9 chapters for the class 7th students. This is the class 7th syllabus of science, and we have done with the we are done with 9 chapters, and the last session was on soil. That is a chapter number 9. Okay, so I've already completed every chapter in one session. Like, I've taken one shot of every chapter, right? So if you haven't seen my previous videos, you can check it out in my playlist. Okay, for the class 7th science subject ke liye, you can check all the videos given in this channel. And jitne bhi main session le chuki hu, aap kabhi bhi check kar sakte ho. It is all one shot. So aapko jab bhi kisi bhi chapter ko revise karna ho na, you just pick that video and you watch it. Theek hai, aapko pura ka pura revise ho jayega ek hi shot mein, right? So aaj bhi hum ye jo chapter number 10 hai aapka, respiration and organism, which is a very important, very interesting one also, ye bhi hum one shot mein cover karenge. And ye आप सेशन कभी भी देख सकते हो, ठीक है? दिस विल बी रिकॉर्डेड. एंड आप कभी भी, जब भी आपको लगे कि ओ आई फॉरगॉट दैट वन, या दैट टॉपिक आई डिडंट गेट दैट टॉपिक, या जो भी आपको रिवाइज करना है, वेदर यू वांट टू मेक नोट्स आफ्टर दैट, यू कैन जस्ट वॉच द होल वीडियो एंड यस, इट विल बी डन इन वन शॉट. ओके, सो लेट्स बिगिन बिना किसी देरी के. सो यस, आई वॉन्ट टू डिस्कस कि मैं बोलूंगी क्या इस सेशन में, आपको बताऊंगी क्या, राइट? सो इंट्रोडक्शन होगा सबसे पहले कि वट इज exactly your respiration. Then we'll move on to what is respiration, types of respiration. Fermentation is a very important process here in this chapter, so I'll discuss about that also. Breathing kaisi hoti hai hamari, kis tarike se breathing hoti hai, kya mechanism kya hai breathing ka, breathing rate kya hai, we will discuss about that. Theek hai, respiration in other organisms or other organism apart from your human beings, ठीक है, और जो ऑर्गेनिज्म, लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, वो कैसे सांस लेते हैं. देन विल मूव ऑन टू योर रेस्पिरेशन इन प्लांट्स, विच इज ऑलरेडी डिस्कस, बट यस. ओके, सो आज हमने ऑलरेडी फोटोसिंथेसिस की बात कर ली थी इन न्यूट्रिशन एंड प्लांट्स, राइट? वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द रेस्पिरेशन पार्ट इन प्लांट्स, ठीक है? सो ये है आपका पूरा इंडेक्स कि आज इस सेशन में हम क्या क्या बात करेंगे. सो लेट्स मूव ऑन एंड लेट्स स्टार्ट विद इंट्रोडक्शन. So when I talk about any organism, they are the basic process. You go from nutrition to your excretion, right? You take in the nutrients, you transfer them to the whole body, you excrete the waste product, and you also do reproduction. These are the 4 important functions that includes in any organism, right? First, you get to have the nutrients so that you can perform day-to-day activities, right? Then you have your transportation, like transporting all the oxygen and all the whatever you take, oxygen and energy throughout the body, right? So transportation kin kin cheezon ka hota hai, excretion of the waste product, like I have eaten so many things, right? Maine energy nikal li usse, maine glucose energy nikal di, jo bhi waste product niklega uske baad, it should go out from my body. That is your excretion. ठीक है, देन यू हैव रिप्रोडक्शन, वी ऑल्सो डू वी रिप्रोड्यूस आवर ओन बींग्स, राइट? सो दीज आर द 4 इम्पॉर्टेंट फंक्शन दैट एनी ऑर्गेनिज्म परफॉर्म्स इन दिस अर्थ. नाउ फॉर दिस पर्पस इट नीड्स एनर्जी. वी ऑल नो कि ये सारे काम करने के लिए यू नीड एनर्जी. नाउ फूड इज अ स्टोर, इट इज अ मेन सोर्स ऑफ एनर्जी. बिना खाए तो आप मेरे को ये बिल्कुल नहीं बोल सकते कि मैम हमारे अंदर तो बहुत एनर्जी है, ठीक है? अगर मैं एक दिन ना खाना खाऊँ ना, मेरी एनर्जी अभी वीक हो जाएगी, अभी लो हो जाएगी, अभी मेरे अंदर वीकनेस या बाहर से वीकनेस शो होना चालू हो जाएगी. सो यू ऑल नीड एनर्जी एंड दैट इज द मेन सोर्स फॉर ऑल द फंक्शंस, राइट? सो आवर बॉडी स्टोर्ड एनर्जी विच इज रिलीज ड्यूरिंग द रेस्पिरेशन, एंड ब्रीदिंग इज अ प्रोसेस ड्यूरिंग विच वी ब्रीद इन द एयर हैविंग द ऑक्सीजन एंड वी गिव आउट आवर कार्बन डाइऑक्साइड. वी ऑल नो इन आवर एटमोसफेयर देयर इज 21% ऑक्सीजन, देयर 78% नाइट्रोजन, देयर अराउंड 0.04% कार्बन डाइऑक्साइड. वी ऑल नो द कॉम्पोजिशन ऑफ एटमोसफेयर, ये किन किन तरीके की गैसेज आपके एटमोसफेयर में, और उसी में से वी टेक इन द गैस, जो आपकी एटमोसफेरिक गैस है, आपकी ऑक्सीजन गैस, वी टेक इन, ठीक है, एंड हम बाहर के निकाल रहे कार्बन डाइऑक्साइड. दिस इज हाउ द एक्सचेंज ऑफ गैसेज टेक्स प्लेस इन अ ह्यूमन बॉडी, राइट? सो वी आर गिविंग आउट द कार्बन डाइऑक्साइड, वी आर टेकिंग द ऑक्सीजन, बिकॉज वी नीड ऑक्सीजन फॉर वॉट? वाई डू वी नीड ऑक्सीजन?
वी नीड ऑक्सीजन फॉर ऑल द इम्पोर्टेंट फंक्शंस मेंशनड है, जो भी आपको मैंने बताया है, ट्रांसपोर्टेशन एंड यूर रिस्पायरिंग, राइट, रेस्पिरेशन हो रहा है, यूर ब्रीदिंग. वाई डू यू ब्रीद इन ऑक्सीजन एंड यू टेक आउट द कार्बन डाइऑक्साइड? यू ब्रीद इन ऑक्सीजन सो दैट ग्लूकोज कैन ब्रेक डाउन एंड गिव यू एनर्जी फॉर ऑल द एक्टिविटीज दैट यू डू इन डे टू डे लाइफ, राइट. सो वी नीड द एनर्जी, वी नीड द फूड फॉर दैट, राइट. एंड वी ऑल्सो नीड कि वो जो ऑक्सीजन जो आपने खाना खाया है वो टूट के आपको एनर्जी भी दे. वो भी एक प्रोसेस होना चाहिए कि ये नहीं बस खाई जा रही हूँ एंड आई एम नॉट गेटिंग एनी एनर्जी आफ्टर दैट, राइट. ओके, सो यस, द एयर रिच इन ऑक्सीजन इज ट्रांसपोर्टेड टू ऑल द पार्ट्स ऑफ द बॉडी एंड अल्टीमेटली टू ईच सेल. दिस ऑक्सीजन इज यूटिलाइज बाय द सेल फॉर द रेस्पिरेशन. तो सबसे पहला काम क्या होता है बॉडी का, टू टेक इन द ऑक्सीजन एंड देन ट्रांसपोर्ट इन योर होल बॉडी एंड देन द रेस्पिरेशन विल हैपन. That is a whole process. What is respiration? Respiration is a whole process of breathing and breaking down of glucose to get the energy. Breathing or breaking down, dono milake, it is respiration. ठीक है? तो ये सारे functions हैं जो हमारी body को करने ही होते हैं and it needs energy and because of that we eat food. And sometimes हम energy से ऊपर भी खाना खा लेते हैं जो कि बाद में fat के तरह store हो जाता है. So let's move on और आगे देखते हैं कि introduction के बाद what is respiration? That we are going to talk about the types of respiration, other type of respiration, alag alag organism mein respiration. So let's just start with the definition first. Okay, what is respiration for you? Okay, so it is basically a chemical process. It is something, you're breaking something and then you're making another product. That means it is a chemical reaction. You are breaking the glucose that you're eating and then you're converting into some product that is needed for your body. Okay, some byproducts as well. So basically what you're doing, you are just breaking the glucose and you're converting it into what? Into ATP, that is your energy. Of course, you're giving out carbon dioxide as well. So carbon kahan se hai ma'am? From the glucose. Glucose ka formula hota hai C6H12O6, right? So glucose ka formula hota hai, glucose is made up of carbon and hydrogen ke compound. So that means a molecule is containing 6 carbons, 12 hydrogen and 6 oxygen. So ye teeno type ke atom se ye glucose bana hua hota hai. And after you are inhaling the oxygen, why? So that you can break the glucose. In this whole chemical reaction, you need oxygen to break the glucose. So it is, oxygen is very reactive. It reacts with the glucose and it just breaks it. It breaks it into simpler units, that is your carbon dioxide and some of the ATP, that is N-inosinin triphosphate. This is the energy that we require for our day-to-day life. Okay, so yes, carbon dioxide yahan pe nikal raha hai. Carbon dioxide ki aapko zarurat hai? Bilkul nahi. To usko throw it out. Body se bahar pheko. Ab is reaction ko jitni baar karenge, utni baar carbon dioxide itna sara niklega. So we cannot contain that carbon dioxide inside our body, right? We have to take it out. We have to throw it out. So wo bhi hamari body bahar fek deti hai. This is the whole process of your respiration and that includes your breathing. Theek hai, we breathe in oxygen and we take out the carbon dioxide. Basically, ye respiration aapka har jagah hoga jahan jahan aapka oxygen pahunchega aur jahan jahan aapka glucose bhi hoga. तो जब ये दोनों मिल जाएंगे ना, ग्लूकोज और ऑक्सीजन, वहीं पर आपका ग्लूकोज टूट जाएगा और वहीं से आपको एनर्जी भी मिलेगी. ठीक है, सो व्हाट इज रेस्पिरेशन? इट इज अ केमिकल प्रोसेस बाय विच द एनर्जी इज रिलीज्ड इन द सेल्स, इज कॉल्ड रेस्पिरेशन. इट हैपेंस इन ऑल द लिविंग सेल्स ऑफ ऑल द टाइम, हर टाइम होता रहता है. ठीक है, सारे लिविंग सेल्स में. एंड द मेन फूड सोर्स ऑफ द एनर्जी इज योर ग्लूकोज. आपका जो फूड सोर्स जिसकी मैं बात करती रहती हूँ, खाना, दैट इज योर ग्लूकोज है. ठीक है, दिस प्रोसेस इज कंट्रोल्ड बाय एंजाइम्स. नाउ व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय एंजाइम्स? लेट मी शो यू. ओके, आई सेड एंजाइम्स. ये क्यों है मैम, इनकी हेल्प क्यों चाहिए, इनका क्या मतलब? ओके, सो लेट मी ब्रेक दिस. एंजाइम्स में क्या है, एंजाइम्स खुद रिएक्शन में पार्टिसिपेट ना करते हुए दे इंक्रीज द रेट ऑफ एनी केमिकल रिएक्शन जहां पर भी ये यूज हो रहा है. ठीक है, सो दे इंक्रीज द रेट ऑफ द केमिकल रिएक्शन दैट इज अकरिंग राइट नाउ. और जहां पर भी है एंजाइम, जहां पर भी हेल्प कर रहे हैं, दे आर नॉट टेकिंग पार्ट इन इट. व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय टेकिंग पार्ट इन इट? दैट मीन्स ये खुद रिएक्शन में इन्वॉल्व नहीं हो रहे.
लाइक उसमें था कि ग्लूकोज और ऑक्सीजन रिएक्ट कर रहे थे आपस में एंड एंजाइम वॉज जस्ट हेल्पिंग दैम. वो बीच में नहीं घुस रहा था कि नहीं मेरा भी एक नया प्रोडक्ट बना दो. नहीं नहीं, ये भी एक केमिकल चीज होगी, ये भी एक केमिकल स्पीशीज होगी राइट, बट ये पार्टिसिपेट नहीं कर रही ग्लूकोज और ऑक्सीजन के साथ कि हाँ मेरे साथ भी रिएक्शन करो, मेरे साथ भी खेलो. दे जस्ट हेल्पिंग, ठीक है. एंजाइम्स बस हेल्प करते हैं कि रिएक्शन थोड़ा जल्दी हो जाए, जहाँ पर भी रिएक्शन को जिस भी प्रोडक्ट की तरफ जाना है वो बस थोड़ा जल्दी हो जाए, ठीक है. सो इंक्रीज द रेट ऑफ एनी केमिकल रिएक्शन, ठीक है, इट विल इंक्रीज द रेट ऑफ एनी केमिकल रिएक्शन, ठीक है. दिस इज द जॉब जो कि एक एंजाइम को करनी होती है, ठीक है. सो क्या कर रहा है, इट इज जस्ट इंक्रीजिंग द रेट ऑफ द केमिकल रिएक्शन, नथिंग एल्स, ठीक है. एंजाइम्स का मतलब यहाँ पर ये है. ओके, सो इट इज कंट्रोल्ड बाय एंजाइम्स, द रेस्पिरेशन जो केमिकल रिएक्शन, इट इज ऑल्सो कंट्रोल्ड बाय योर एंजाइम्स, ठीक है. लाइक एनी अदर रिएक्शन, ये भी यहाँ पर हम यूज करते हैं. अनदर वर्ड दैट वी यूज इन केमिस्ट्री इज एक्चुअली कैटलिस्ट, दैट ऑल्सो इंक्रीजेज और डिक्रीजेज द रेट ऑफ द रिएक्शन. व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय रेट? रेट का मतलब होता है जल्दी भगाना रिएक्शन को, जो चीज दो दिन में कंप्लीट हो रही है, ठीक है. व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय रेट? जो चीज़ आपकी दो दिन में रिएक्शन कंप्लीट हो रही है, लेट्स से मुझे इसको थोड़ा सा जल्दी करना है, इसका रेट बढ़ाना है, सो ये कितने दिन में कंप्लीट हो जाएगा? मान लो ये एक दिन में, मैं आई एम जस्ट टेकिंग एन एग्जांपल, आई एम नॉट सेइंग कि ये रिएक्शन एक दिन में कर दूंगी मैं या दो दिन में करूंगी, आई एम जस्ट टेकिंग एन एग्जांपल. कोई केमिकल रिएक्शन है जो कि आपकी दो दिन में होती है, जो आपकी दो दिन में होती है, एंड व्हाट आई एम डूइंग इज मैं उसको उसका रेट इतना इंक्रीज कर देना चाहती हूँ कि वो एक दिन में कंप्लीट हो जाए, कि वो एक दिन में कंप्लीट हो जाए. सो व्हाट आई एम डूइंग, आई एम जस्ट इंक्रीजिंग द रेट ऑफ दैट पर्टिकुलर रिएक्शन. तो जब भी मैं रेट वर्ड यूज करती हूँ, दैट इज विद रिस्पेक्ट टू टाइम, दैट इज विद रिस्पेक्ट टू टाइम. सो इफ आई एम सेइंग टू डेज, देन आई एम जस्ट कंप्लीटिंग इट इन वन डे. ओके, सो दिस इज जस्ट एन एग्जाम्पल, आई एम नॉट स्पेसिफाइंग एनी केमिकल रिएक्शन राइट नाउ. सो रेस्पिरेशन कैन बी कैरिड आउट ईदर विद ऑक्सीजन और विदाउट ऑक्सीजन. नाउ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट जो आप आगे डिस्कस करेंगे, टाइप्स ऑफ रेस्पिरेशन में, रेस्पिरेशन कैन हैपन इन टू वेज. इन फर्स्ट टाइप यू रिक्वायर ऑक्सीजन, बिना उसके तो आई कैन इमेजिन कि रेस्पिरेशन उस ऑर्गेनिज्म में होगी. इफ आई एम टॉकिंग अबाउट समथिंग जो विदाउट ऑक्सीजन रेस्पिरेशन हो रही है किसी ऑर्गेनिज्म में, दैट इज कम्प्लीटली डिफरेंट, दैट इज डिफरेंट, ठीक है. तो येस, इट कैन बी कैरिड आउट बाय बोथ फॉर्म्स, एंड लेट्स जस्ट डिस्कस अबाउट टाइप्स की बात हम करते हैं, ठीक है. Before that, before going into the types, let me just sum up कि मैंने अभी तक क्या बोला है. So what happened is कि आप, मैं छोटे से आपको बता देती हूँ exactly mechanism क्या है आपकी breathing या respiration का. Breathing का तो अभी हम बात करेंगे, don't worry. मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ कि हम आगे अभी किस चीज़ की तरफ बढ़ रहे हैं. Respiration events कुछ ऐसे शुरू होते हैं बच्चा, कि you breathe in and you take out the gases. So you are exactly doing exchange of gases also. जैसे कि आपकी फोटोसिंथेसिस में भी लीव्स के स्टोमेटा के थ्रू एक्सचेंज ऑफ गैसेस हो रही थी, ऐसे आपकी बॉडी के थ्रू भी एक्सचेंज ऑफ गैसेस हो रही है. एंड दे आर टू कम्प्लीटली डिफरेंट गैसेस, ले रहे हो आप ऑक्सीजन, दे रहे हो आप कार्बन डाइऑक्साइड. सो यू आर डूइंग द ब्रीदिंग प्रोसेस. देन यू गो इन टू द एक्सटर्नल रेस्पिरेशन, जो कि आपका एक्चुअली एक्सचेंज हो रहा है लंग्स और ब्लड के थ्रू. गैस ट्रांसपोर्ट बाय द ब्लड, फिर जो आप अंदर ले रहे हो पूरा ब्लड ट्रांसपोर्ट करके आता है पूरी बॉडी में. इंटरनल रेस्पिरेशन का मतलब ये होता है जो आपके सेल्स हैं उनके अंदर भी, सबसे पहले क्या होता है आपका सेल के अंदर भारी होता है, लाइक यहाँ जा रहा है ऑक्सीजन एंड दिस टेकिंग आउट द कार्बन डाइऑक्साइड, फिर आपकी बॉडी से पूरा बाहर निकलेगा कार्बन डाइऑक्साइड. दिस इज एक्सटर्नल और जो सेल्स के अंदर होता है दैट इज इंटरनल, ठीक है. जो सेल्स के अंदर ऑक्सीजन अंदर आया फिर कार्बन डाइऑक्साइड ने बाहर फेंक दिया, दैट इज सेल का प्रॉब्लम, ठीक है. जब वो पूरा सेल से कलेक्ट होके इकट्ठा बॉडी से बाहर निकल रहा है कार्बन डाइऑक्साइड, दैट इज एक्सटर्नल, कि हमने बिल्कुल भारी फेंक दिया नॉस्ट्रल से, आपने बिल्कुल भारी फेंक दिया कार्बन डाइऑक्साइड, दैट इज एक्सटर्नल रेस्पिरेशन. दिस इज इंटरनल, जो सेलुलर पार्ट में हो रहा है, ठीक है. तो पहले क्या हुआ, आपका एक्सटर्नल भी है इंटरनल भी है, एंड देन लास्ट सेलुलर रेस्पिरेशन, जब आपका ऑक्सीजन एक्चुअली यूज होता है इन द रेस्पिरेशन प्रोसेस. दीज आर द रेस्पिरेशन इवेंट्स दैट वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट इन योर लेटर स्लाइड्स. लेट्स सी, give me a minute. So yes, we are going to talk about types of respiration now. First one is your aerobic respiration, that means with oxygen, theek hai.
ओके सो लेट्स स्टार्ट एरोबिक रेस्पिरेशन. नो व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय एरोबिक रेस्पिरेशन. सो ऑन द बेसिस ऑफ द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन और ऑक्सीजन इज नॉट देयर, उन दोनों के हिसाब से रेस्पिरेशन इज डिवाइडेड इनटू टू टाइप्स. ठीक है, इन वन ऑक्सीजन इज रिक्वायर्ड, इन द अदर वन ऑक्सीजन इज नॉट देयर. ठीक है, तो रेस्पिरेशन दोनों तरीके से हो सकता है, बिना ऑक्सीजन के और ऑक्सीजन के साथ भी. ठीक है, हम कौन सा रेस्पिरेशन कर रहे हैं? ऑक्सीजन वाला. ओके, नाउ एरोबिक रेस्पिरेशन में हो क्या रहा है? ऑक्सीजन इज रिक्वायर्ड, ऑक्सीजन इज रिक्वायर्ड. व्हेन द ब्रेकडाउन ऑफ द ग्लूकोज अकर्स विद द यूज ऑफ द ऑक्सीजन, जब आपका ग्लूकोज, बेसिकली रेस्पिरेशन प्रोसेस क्या था, यू आर टेकिंग इन द ऑक्सीजन एंड यू आर ब्रेकिंग द ग्लूकोज. दो पार्ट से रेस्पिरेशन हुआ, ब्रीदिंग एंड ब्रेकिंग डाउन ऑफ ग्लूकोज टू गेट द एनर्जी. दो पार्ट्स में डिवाइड था आपका रेस्पिरेशन. ठीक है, फर्स्ट वन वॉज यू आर टेकिंग इन द ऑक्सीजन, यू आर ब्रीदिंग. एंड सेकेंड वन वॉज यू आर ब्रेकिंग डाउन ऑफ ग्लूकोज टू गेट एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ एटीपी इन आवर बॉडी. ठीक है, सो यस, व्हाट वर वी डूइंग, वी वर जस्ट टेकिंग इन द ऑक्सीजन. ठीक है, एंड वी आर गिविंग आउट द कार्बन डाइऑक्साइड. ठीक है, ये हो रहा था हमारे साथ. एंड ब्रेकिंग डाउन ऑफ ग्लूकोज इज सेकेंड पार्ट, जो एक्चुअली हमें, क्यों हमें ऑक्सीजन चाहिए था, टू ब्रेक डाउन द ग्लूकोज टू गेट द एनर्जी फॉर डे टू डे लाइफ. ठीक है, अच्छा, ये पूरे प्रोसेस को मैं क्या कहूंगी, इस पूरे प्रोसेस को मैं कहूंगी एंटायरली रेस्पिरेशन. ना लाइक आई सेड, रेस्पिरेशन हैपेंस इन टू टाइप. वन इज विद ऑक्सीजन एंड द अदर वन इज विदाउट ऑक्सीजन, राइट. सो ये टू पार्ट्स में डिवाइडेड है बच्चा. ठीक है, एंड इट इज विद ऑक्सीजन, इट इज विदाउट ऑक्सीजन. लेट्स जस्ट डिस्कस विद ऑक्सीजन वाला पहले, दैट इज एरोबिक रेस्पिरेशन, दैट वी टेक इन द ऑक्सीजन एंड वी ब्रेक डाउन द ग्लूकोज एंड देन वी गेट द एनर्जी, दैट इज एरोबिक रेस्पिरेशन. सो ड्यूरिंग एरोबिक रेस्पिरेशन, लेट मी जस्ट टेक वन हाईलाइटर. ओके, सो ड्यूरिंग द एरोबिक रेस्पिरेशन ग्लूकोज इज कंप्लीटली ब्रोकन डाउन. नाउ द थिंग इज, जब ग्लूकोज का टूटना हो रहा होता है इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, जब ऑक्सीजन होता है ना साथ में, तो ग्लूकोज बहुत अच्छे से टूटता है. ग्लूकोज बहुत अच्छे से टूटता है जब आपका ऑक्सीजन होता है, 100% टूट जाएगा, पूरे का पूरा टूट जाएगा और आपको पूरी की पूरी उतनी ही बिल्कुल एनर्जी मिल जाएगी. मतलब आपने जितना खाना खाया उस हिसाब से, जितनी आपको एक्टिविटीज करनी होगी, आपको प्रॉपर एनर्जी मिल जाएगी. ठीक है, पूरा ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन की कोई कमी नहीं है, ऑक्सीजन पूरा है, प्रॉपर ऑक्सीजन गैसेज है. ठीक है, आपके ग्लूकोज को तोड़ने के लिए अंदर से, तो जितना आपके पास बॉडी में ग्लूकोज है, उतना अगर ऑक्सीजन सप्लाई मिल जाए टू ब्रेक डाउन द ग्लूकोज, तो आपका एनर्जी प्रॉपर आपको मिलेगी. ठीक है, तो ग्लूकोज इज कम्प्लीटली ब्रोकन डाउन इनटू कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर एंड एनर्जी, जो आपके प्रोडक्ट्स हैं, इज रिलीज्ड. ठीक है, नाउ एरोबिक रेस्पिरेशन टेक्स प्लेस इन माइटोकॉन्ड्रिया. अच्छा, ये होता कहाँ है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि एक्चुअली होता कहाँ है. इट हैपन्स इन माइटोकॉन्ड्रिया. Your aerobic respiration happens in the powerhouse of the cell, that is mitochondria. ठीक है, तो aerobic respiration, since it is happening in the presence of oxygen, it is happening in mitochondria. And it can be shown in the form of your equation. I'll explain that, don't worry. So aerobic respiration is seen in most of the organisms, including us, dogs, cats, lions, elephants, cows, buffaloes, goats, snakes, earthworms, योर फ्रॉक्स, फिशेज, ये सब में क्या होता है, इन सब को ऑक्सीजन चाहिए होता है. इन सबको क्या चाहिए होता है? ऑक्सीजन. ठीक है, तो ये सारे एग्जाम्पल्स हैं जो एक्चुअली इस टाइप का रेस्पिरेशन अपनी बॉडी के अंदर कर रहे हैं, इस टाइप के हिसाब से वो ग्लूकोज तोड़ रहे हैं. दीज आर ऑल द एग्जाम्पल्स इंक्लूडिंग अस. ठीक है, हम सब एरोबिक वाला रेस्पिरेशन करते हैं. एंड व्हाट इज हैपनिंग, आई टोल्ड यू, इट इज हैपनिंग इन माइटोकॉन्ड्रिया, विच इज द प्लेस जहां पर ये रेस्पिरेशन प्रोसेस हो रहा है, दैट इज माइटोकॉन्ड्रिया. ठीक है, एंड दूसरी चीज मैंने आपको ये बताया कि ग्लूकोज पूरी तरीके से टूटता है जब ऑक्सीजन इज देयर. ठीक है, अब लेट्स सी कि इक्वेशन क्या थी आपकी बच्चा. इक्वेशन वही थी जिस मैंने आपको बताया. ठीक है, लेट मी रिमूव दिस हाईलाइटर. सो यस, ग्लूकोज इज देयर, you just taking the oxygen, here oxygen is present. ठीक है,
देन इट इज कन्वर्टिंग इन टू कार्बन डाइऑक्साइड वाटर एंड ऑफकोर्स एनर्जी जिस जो हमारा मेन मोटिव था. ठीक है, सो ये है हमारा पूरा एरोबिक रेस्पिरेशन का केमिकल इक्वेशन. दिस इज द केमिकल इक्वेशन जो मैं एक्चुअली बताती है क्या कि कौन से है रिएक्टेंट्स और कौन से है प्रोडक्ट्स, कौन से है रिएक्टेंट्स एंड कौन से है आपके प्रोडक्ट्स. नाउ हेयर रिएक्टेंट्स आर दोज जो रिएक्ट करते हैं, प्रोडक्ट्स आर समथिंग जो नए न्यू प्रॉपर्टीज के साथ रिएक्शन के एंड होने पे आपको प्रोडक्ट्स मिलते हैं. दीज आर द प्रोडक्ट्स. ठीक है, इट इज ऑलवेज रिटन इन द आई एम सो सॉरी आई वॉज गोइंग टू राइट लेफ्ट, इट इज ऑन द राइट साइड. As you can see, this is on the right side and this is on the left side. Okay, so yes, it is happening and this is the whole chemical equation for what? Aerobic respiration. Okay, then chalo aage badhte hain hum. So we talked about aerobic respiration. Now let's talk about the second type, that is anaerobic respiration. Now you already know कि anaerobic respiration में आप क्या होगा, आपका oxygen is not there या मे बी sufficient quantity में नहीं है, तब भी आप बोलोगे it is a partial anaerobic respiration. Now here it is, there is no oxygen. So when the breakdown is going to happen, takes place without using the oxygen, it is known as anaerobic respiration. The glucose is not completely broken down. Since oxygen was very reactive and it was very fast to break the glucose compound, here we don't have any oxygen. So glucose is not going to break down completely. हो तो जाएगा, हो जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है. ठीक है, बट हुआ क्या, पार्शल, आधा आधा करके टूट जाएगा और फिर आधा बच जाएगा, ऐसा हो जाएगा. तो वी सिंस वी डोंट हैव ऑक्सीजन, वी आर लेफ्ट विद नो चॉइस. ठीक है, वी आर लेफ्ट विद नो चॉइस. So we have glucose and there is no oxygen here right now. Okay, let me just write it in a separate slide. Okay, so here we have glucose. Okay, we have the glucose here. Okay, and we don't have any oxygen gas. Okay, it is still converting into carbon dioxide and also the alcohol that we don't need. ठीक है, it is converting into carbon dioxide energy but it is also converting into alcohol that we don't require. Do we require alcohol? No. ठीक है, so इसमें हो क्या रहा है कि glucose है आपका बच्चा. ठीक है, there is no oxygen gas and it is converting into carbon dioxide and a little bit energy is there. ठीक है, and also but more importantly it is giving me a product that I don't require. Alcohol. This is the main difference between anaerobic and aerobic respiration. This is your anaerobic respiration. But this is the main difference. In aerobic respiration, I was not getting any alcohol compound. ठीक है, basically it has a OH group. ठीक है, oxygen और hydrogen का group होता है alcohol में. It can be any alcohol, methanol, ethanol, propanol. ठीक है, सो आई एम गेटिंग एल्कोहल. वाई एम गेटिंग एल्कोहल? बिकॉज द देर इज नो ऑक्सीजन टू ब्रेक इट कंप्लीटली. दिस इज नॉट ब्रेकिंग कंप्लीटली. ठीक है, इट इज नॉट ब्रेकिंग कंप्लीटली, दैट इज वाई यू गेटिंग एल्कोहल, बिकॉज ऑफ द पार्शियल ब्रेकेज ऑफ योर ग्लूकोज. ठीक है, सो यस, ओके, सो ये है आपका रिएक्शन. अब नाउ लेट्स सी कि व्हाट आर द एग्जांपल्स. What are the examples here? सबसे important example है आपका yeast. सबसे ज़्यादा important कौन सा, आपका yeast. Yeast आपने बहुत जगह use करा होगा for the baking of the bread, right? आपने इस time period में काफ़ी cooking भी try की होगी. You must have seen breads, right? काफ़ी फूला होता है bread, काफ़ी like fluffy सी होती है. Yeast डालते ही आपकी bread क्यों पूरी फूल जाती है? Why does this happen? कि क्या हवा बढ़ जाती है उसके अंदर मैम, क्या कुछ हो जाता है? Yeast ही क्यों मैम, yeast ही क्यों? ठीक है, सो यीस्ट सच एज द सैक्रो सॉरी आई मीन सैक्रोमाइस सर्वीसिया इज अ काइंड ऑफ यीस्ट. इट इज अ काइंड ऑफ यीस्ट दैट इज यूज्ड फॉर द ब्रेड आल्सो एंड सर्टेन बैक्टीरिया एज वेल. ठीक है, तो ये वाले जो यीस्ट है ना, इसमें भी सेम तरीके का मैकेनिज्म देखा जाता है, दैट इज एन एरोबिक रेस्पिरेशन.
ठीक है, दीज आर ऑल द एग्जांपल्स ऑफ व्हाट एनएरोबिक रेस्पिरेशन. तो सैक्रोमाइस इट इज ऑल्सो अ टाइप ऑफ योर यीस्ट, यीस्ट बोलूँ या कोई भी टाइप का यीस्ट बोल सकते हो आप, ठीक है. बैक्टीरियाज हैं, बहुत सारे एग्जाम्पल्स दैट कम अंडर योर एनएरोबिक रेस्पिरेशन. नाउ दीज ऑर्गेनिज्म कैरी आउट रेस्पिरेशन इन द एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन आर कॉल्ड एनएरोबिक्स. जो बिना एब्सेंस के कर लेते हैं, मतलब एब्सेंस के ऑक्सीजन के कर लेते हैं रेस्पिरेशन, तो उन्हें हम क्या कहते हैं, एनएरोब्स. जो बिना ऑक्सीजन के रेस्पायर कर ले उन्हें हम क्या टर्म से बुलाते हैं, दैट इज योर एनएरोब्स. ठीक है, बेसिकली इट केम आउट फ्रॉम द एनएरोबिक रेस्पिरेशन. ठीक है, सो यस, ये एग्जाम्पल बहुत बड़ा है यीस्ट एंड बैक्टीरिया. ठीक है, दिस इज द मेन एग्जाम्पल फॉर योर एनएरोबिक रेस्पिरेशन. ओके जी, चलिए आगे बढ़ते हैं. Before going to the next topic, I'm going to discuss what is fermentation. Now, okay, so yes, fermentation is nothing but it is filling the bread. जैसे कि bread में क्या हो रहा था आपका, bread क्यों swell, आपकी bread क्यों फूल जाती है, जैसे आप yeast डालते हो उसके अंदर ब्रेड पूरी फ्लफी हो जाती है बिकॉज उसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड भर जाता है. अब पॉइंट है कि यीस्ट कहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड लेके आए कि आपकी ब्रेड पूरी फूल गई. ओके, तो दिस इज योर यीस्ट, दिस इज योर यीस्ट एंड आई एम यू नो आई एम यूजिंग इट इन सम काइंड ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स, यू कैन से शुगर. ठीक है, इट कैन बी कार्ब्स, इट कैन बी शुगर. ठीक है, इट कैन बी ब्रेड, इट कैन बी एनीथिंग. ठीक है, लेट्स से इट इज शुगर एंड आई एम यूजिंग इट विद शुगर. What is happening is yeast sugar के साथ reaction करके कर क्या रहा है. ठीक है, वो जैसे ही respire कर रहा है कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगी और बहुत सारा alcohol निकलेगा. तो basically हो क्या रहा है यहाँ पर, anaerobic respiration हो रही है. ठीक है, it is breaking, जब वो yeast respire कर रहा है, सांस ले रहा है. ठीक है, sugar में क्या हो रहा है, वहाँ पर भर क्या रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड और इथाइल alcohol. इथाइल alcohol और कार्बन डाइऑक्साइड अगर sugar में भर जाएगा तो काफ़ी ज़्यादा फूल जाएगा, स्पेशली बिकॉज ऑफ द गैस, कार्बन डाइऑक्साइड गैस, वो काफ़ी फ्लफी हो जाता है. सो यीस्ट ने कुछ नहीं किया, यीस्ट नॉर्मल रेस्पायर कर रहा था. ठीक है, एनएरोबिक रेस्पिरेशन विदाउट द ऑक्सीजन गैस. ठीक है, वो रेस्पायर कर रहा था, वो ग्लूकोज को तोड़ रहा था, वो ग्लूकोज को तोड़ रहा था. दिस इज द ग्लूकोज आई एम टॉकिंग अबाउट. ग्लूकोज इज नथिंग बट अ नॉर्मल टर्म में वी कॉल इट एज शुगर. ठीक है, सो शुगर को क्या कर रहा है, यीस्ट तोड़ रहा है बट नॉट कम्प्लीटली. ठीक है, सो व्हाट इज हैपनिंग इज उसकी वजह से क्या बन रहा है, इथाइल अल्कोहल एंड कार्बन डाइऑक्साइड. और जैसे ही कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा इस रिएक्शन की वजह से, वो पूरी की पूरी ब्रेड फूल जाएगी. ठीक है, सो ठीक है, अब हमें समझ आ गया फ्लफीनेस इज बिकॉज ऑफ द कार्बन डाइऑक्साइड. पर हो क्या रहा है, यीस्ट नॉर्मल एनएरोबिक रेस्पिरेशन कर रहा है जिसकी वजह से पार्शियल ब्रेकेज हो रही है ग्लूकोज की या शुगर की, और उससे बन रहा है आपका इथाइल अल्कोहल एंड कार्बन डाइऑक्साइड. और कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से वो फ्लफी हो रहा है बिकॉज गैस इज गेटिंग ट्रैप्ड. ठीक है, चलिए, तो दिस इज योर फर्मेंटेशन, फर्मेंटिंग. ठीक है, आगे बढ़ते हैं. दिस इज जस्ट अ पिक्चर डिपिक्शन की हो क्या रहा है, ये डिपेक्ट कर रही है पिक्चर की शुगर इज जस्ट यू नो ब्रेकिंग डाउन टू अल्कोहल एंड कार्बन डाइऑक्साइड. ठीक है, let's move on. And yeast is a single cell organism. I talked about this. ठीक है, तो ये कुछ नहीं, एक सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है. कि ऑर्गेनिज्म के अंदर एक सिंगल, बस एक सेल है जो सारे फंक्शंस कर रहा है. अब हम क्या है, मल्टी सेलो ऑर्गेनिज्म है, राइट. वी आर मल्टी सेलो ऑर्गेनिज्म. एंड इसमें क्या है, यीस्ट इज अ सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म. दैट मीन्स कि एक ही सेल इज परफॉर्मिंग ऑल द फंक्शंस इन द बॉडी. ठीक है, एक ही सेल इज परफॉर्मिंग ऑल द फंक्शंस ऑफ द बॉडी. Now, during the anaerobic respiration, also called the fermentation, yeast produces ethanol and alcohol as a byproduct. So it is going as a byproduct, जो हमें चाहिए नहीं, but it is forming in the reaction. So which is used in making wine and beer. Yeast जब fermentation करता है, तो यही जो alcohol है, it is used as a wine or beer. Beer and wine के लिए क्या हम बोल रहे हैं, fermentation हो रहा है आपका. तब जाके जो उससे alcohol निकल रहा है, उसको इंडस्ट्रीज में यूज करा जाता है. सो कार्बन डाइऑक्साइड आपका क्या है, प्रोड्यूस बाय द यीस्ट इज यूज्ड इन द ब्रेड मेकिंग इंडस्ट्री. तो वो क्या रहा है, यीस्ट जो दो चीजें निकाल रहा था अपने एनएरोबिक रेस्पिरेशन से, दैट वाज कार्बन डाइऑक्साइड एंड योर अल्कोहल. एक तो अल्कोहल इंडस्ट्री में यूज हो रहा, कार्बन डाइऑक्साइड इज यूजिंग टू मेक द ब्रेड फ्लफी.
ठीक है. सो कार्बन डाइऑक्साइड गैस इज रिलीज ड्यूरिंग दिस प्रोसेस कॉजिंग द ब्रेड डॉग टू राइज. ठीक है, इट इज राइजिंग. और आप देखोगे भी ना बहुत पार्टिकल बहुत गैप भी आ जाता है इनके बीच में. दैट मीन्स इट इज स्प्रेडिंग, इट इज एक्सपैंडिंग. ठीक है, जो उसका नहीं था फट रहे हो धीरे धीरे करके, उसके अंदर क्या है, गैस इज ट्रैप्ड. ओके, आगे चलते हैं. ओके, सो क्या मैम कोई और एग्जांपल है, क्या हम एनारोबिक रेस्पिरेशन कर सकते हैं? ओके, समटाइम्स क्या होता है, आप बहुत ज़्यादा ना एक्सरसाइज करने लगते हो, लाइक यू डूइंग सम रनिंग, साइकिलिंग, ऑल दीज थिंग्स, राइट. सो व्हाट हैपेंस इज काफ़ी ना हैवी हो जाता है व्हेन यू आर डूइंग रनिंग, यू नो समटाइम्स पीपल गो टू जिम एंड दे आर यू नो लिफ्टिंग सम हैवी वेट्स एंड यू आर डूइंग साइकिलिंग एंड यू आर डूइंग वॉकिंग रनिंग. सो व्हाट हैपेंस इज ये सारी एक्सरसाइजेस है ना बच्चा, ये बॉडी में बहुत एनर्जी लेती है. अब हो क्या रहा है कि ग्लूकोज तोड़ के ही मैं एनर्जी लेके आ रही हूँ, ग्लूकोज तोड़ के ही आई एम टेकिंग आउट द एनर्जी एंड आई एम यूजिंग इट फॉर माई डे टू डे लाइफ. हो क्या रहा है नाउ इन योर एक्सरसाइजिंग, यू आर यूटिलाइजिंग अ लॉट ऑफ एनर्जी ऑलरेडी. ठीक है, आप रनिंग कर रहे हो, आप बहुत मेहनत कर रहे हो, लाइक 20 सेट्स तो मैं पक्का स्किप करूंगी, लाइक दीज काइंड ऑफ थिंग्स, राइट. आई एम यूजिंग अ लॉट ऑफ एनर्जी, आपके पसीने आने लगते हैं, स्वेटिंग आने लगती है. बेसिकली हो क्या रहा है कि अब आपकी बॉडी को और जल्दी काम करना पड़ेगा टू प्रोड्यूस मोर एनर्जी. सिंस आपकी बॉडी को एनर्जी चाहिए, यू आर डिमांडिंग एनर्जी, नहीं मेरे को और करना है, मेरे को और करना है, पुशिंग योर सेल्फ. ठीक है, रनिंग करना एक और राउंड एंड नो यू आर डूइंग वॉकिंग फास्ट फास्ट फास्ट, यू नीड एनर्जी फ्रॉम योर बॉडी, यू आर डिमांडिंग एनर्जी फ्रॉम योर बॉडी. अब बॉडी कहाँ से सप्लाई करेगा, बॉडी और तोड़ेगा ग्लूकोज ताकि और एनर्जी निकल सके. तो हो क्या रहा है आपका फैट भी बर्न होने लग जाता है, स्टोर्ड फैट होता है वो भी एनर्जी निकाल रहा होता है, योर कार्ब इज ऑल्सो टेकिंग आउट द एनर्जी, जो भी आप खा रहे हो दिन में वो अब एनर्जी में कन्वर्ट हो रहा है थ्रू योर रेस्पिरेशन प्रोसेस. तो ग्लूकोज टूट रहा है आपके एनर्जी में और बॉडी और दे रही है आपको, लो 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 और एनर्जी, लो और ग्लूकोज तोड़ो. कई बार क्या होता है इस टाइम पे ऑक्सीजन प्रॉपर नहीं मिल पाता, वी आर फॉरगेटिंग समथिंग. हम करते हैं एरोबिक रेस्पिरेशन तो ऑक्सीजन क्या हमें चाहिए, उतना ही चाहिए जितना हमें तोड़ना है ग्लूकोज को. अब हो क्या रहा है, बॉडी से और डिमांड कर रहे हो. ठीक है, ग्लूकोज तोड़ो, ग्लूकोज तोड़ो, ग्लूकोज तोड़ो, और एनर्जी चाहिए, और एनर्जी चाहिए. अब ऑक्सीजन भी तो इन्वॉल्व है ना रिएक्शन में, वो कहाँ से आएगा इतनी जल्दी जल्दी. तो क्या हो रहा है, आप और हैवी सांस ले रहे हो, और ब्रीदिंग कर रहे हो, और रेट आपका बढ़ रहा है, आपको और एनर्जी चाहिए. ठीक है, उससे हो क्या रहा है, आपको और ब्रीदिंग से ऑक्सीजन लेना है अंदर. ठीक है, आपको खाना भी खाना पड़ेगा उतना जितना आप एक्सरसाइज कर रहे हो, तो ग्लूकोज शुड बी ऑलरेडी देयर इन द बॉडी. ठीक है, सो ग्लूकोज यहाँ से ऑक्सीजन, वो दोनों मिलके और एनर्जी बनाए जा रहे हैं, बनाए जा रहे हैं, बनाए जा रहे हैं आफ्टर कंप्लीटिंग द रिएक्शन. सो हो क्या रहा है, आप हैवी एक्सरसाइज तो कर रहे हो, बट ये दोनों चीज़ें रिक्वायर्ड है, आपके ऑक्सीजन का इनटेक एंड आपका रेस्पिरेशन के बाद जो एनर्जी निकल रही है वो भी आपको चाहिए. ठीक है, सो यू वांट बोथ द थिंग्स टू हैपन देयर, ऑक्सीजन आल्सो एंड एनर्जी आल्सो. ठीक है, अब दोनों को देख लेते हैं. सो अब ब्रीदिंग रेट आपका बढ़ जाता है एक्सरसाइजिंग के टाइम पे, और आल्सो यू नीड मोर एनर्जी ड्यूरिंग योर एक्सरसाइज. नाउ व्हाट इज हैपनिंग इज बाई चांस ऑक्सीजन इतना नहीं मिलता, बाई चांस आपको ऑक्सीजन इतना नहीं मिलता, तो क्या ग्लूकोज टूटेगा नहीं? नहीं टूटेगा, एनएरोबिक रेस्पिरेशन के थ्रू. बिना ऑक्सीजन के, बिना ऑक्सीजन की प्रेजेंस में हम क्या कहते हैं, एनएरोबिक रेस्पिरेशन होता है. और आप सबको पता है कि अगर एनएरोबिक रेस्पिरेशन हो रहा है दैट मींस ग्लूकोज इज ब्रेकिंग डाउन विदाउट ऑक्सीजन. सो इट कैन हैपन जब आपको ऑक्सीजन की कमी होने लग जाए, डेफिशिएंसी ऑफ ऑक्सीजन होने लग जाए. ठीक है, ड्यू टू टेम्पररी डेफिशिएंसी ऑफ ऑक्सीजन व्हेन यू परफॉर्म अ हैवी एक्सरसाइज लाइक रनिंग, साइकिलिंग, वॉकिंग, वेट लिफ्टिंग, वी रिक्वायर लार्ज अमाउंट ऑफ एनर्जी. And to meet the energy requirements of our muscle cells perform anaerobically, हमारे muscles में क्या हो जाता है, anaerobic respiration चालू हो जाती है. अब since we don't have oxygen but we need to break the glucose to get more energy, तो क्या होगा muscles में आपका, वहाँ cells में क्या हो रहा है, अंदर cells में ये हो रहा है कि glucose फिर भी टूट ही रहा है, क्योंकि energy तो चाहिए, energy का supply रुकना नहीं चाहिए, energy का supply रुकना नहीं चाहिए. तो ग्लूकोज को चाहे तुम ऑक्सीजन की प्रेजेंस में तोड़ो या बिना ऑक्सीजन के तोड़ो, पर टूटना चाहिए ताकि आई गेट मोर एनर्जी फॉर माई एक्सरसाइजेस. अब व्हाट इज हैपनिंग है, बिना ऑक्सीजन के भी ग्लूकोज टूट रहा है, दैट इज एरोबिक रेस्पिरेशन, सॉरी एनएरोबिक रेस्पिरेशन. और ऑक्सीजन की प्रेजेंस में भी जितना टूटना था वो भी एरोबिक रेस्पिरेशन हो चुका है. ठीक है, दोनों चीज़ें हो रही हैं. लास्ट में क्या होगा, डिफिशियंसी जैसी हो जाएगी आपको ऑक्सीजन की, होगा क्या कि ग्लूकोज एनएरोबिक तरीके से टूटना चालू हो जाएगा, दैट इज विदाउट द ऑक्सीजन. एंड व्हाट विल हैपन, व्हाट विल हैपन, जैसे ऐसा होता है ना बच्चा मसल्स में, ठीक है,
ड्यूरिंग दिस प्रोसेस द ग्लूकोज और द फूड इन द मसल सेल्स पार्शली ब्रोकन डाउन इन द एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन और टू फॉर्म द लैक्टिक एसिड एंड सम एक्स्ट्रा एनर्जी इज रिलीज. तो व्हाट इज हैपनिंग इज जो आपका ग्लूकोज फूड है इट इज ब्रेकिंग डाउन इट इज फॉर्मिंग लैक्टिक एसिड एंड एनर्जी. और ये लैक्टिक एसिड ही आपको क्रैम्स देता है अपनी मसल्स में. सिंस वी आवर बॉडी डोंट रिक्वायर ऐसा कि बिना ऑक्सीजन के तुम ग्लूकोज तोड़ रहे हो डूइंग द एरोबिक रेस्पिरेशन. वी डोंट वॉन्ट एनोरोबिक रेस्पिरेशन. हमें नहीं चाहिए एन एरोबिक रेस्पिरेशन. तो अगर मसल्स ये परफॉर्म करने लग जाए तो दूसरा कंपाउंड बनने लग जाता है आपके रेस्पिरेशन प्रोसेस में, दैट इज अ लैक्टिक एसिड. अब लैक्टिक एसिड मेरे को नहीं चाहिए, लैक्टिक एसिड मेरे को नहीं चाहिए, ठीक है, बट वो बन रहा है क्योंकि आपने डिमांड करी एनर्जी की और उनको ग्लूकोज तोड़ना पड़ गया, वो भी बिना ऑक्सीजन के. और उससे हुआ क्या, लैक्टिक एसिड साइड प्रोडक्ट तो निकल नहीं था क्योंकि ऑक्सीजन इज नॉट देयर, ठीक है, तो ये तो बनाए गए, कोई और प्रोडक्ट तो बनाए गए, तो दैट इज योर लैक्टिक एसिड, ठीक है. तो लैक्टिक एसिड और कुछ एनर्जी निकल जाती है, थोड़ी बहुत एनर्जी निकल पाती है सिंस आपका ग्लूकोज एंटायरली कन्वर्ट नहीं हो रहा उसमें, तो इंटायरली ब्रेकेज भी नहीं होती ग्लूकोज की, पार्शल होती है. तो सारी एनर्जी तो नहीं निकल पाती, पर थोड़ी बहुत एनर्जी जो निकल रही होती है वो बॉडी आपको सप्लाई कर रही होती है, एंड लैक्टिक एसिड भी साथ में निकल जाता है. नाउ व्हाट हैपेंस इज दिस आर्स बिकॉज दिस हैपेंस बिकॉज ऑफ द विग्रेस फिजिकल प्रॉपर्टी एक्टिविटी एंड द यूटिलाइजेशन ऑफ ऑक्सीजन अकर्स एट अ फास्टर रेट. आपका ऑक्सीजन बहुत जल्दी खत्म हो जाता है बॉडी के अंदर क्योंकि वो पूरा का पूरा यूटिलाइज हो चुका होता है ग्लूकोज तोड़ने में. ओके, नाउ व्हेन द लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस ड्यूरिंग द एनोरोबिक रेस्पिरेशन जो आपका हुआ है वो एक्यूमुलेट हो जाता है आपके मसल्स में, वो वहीं पर बस जाता है. एंड द मसल्स क्रैम्स कैन बी रिलीव्ड बाय टेकिंग अ हॉट वाटर बाथ और मसाज. और उससे होता क्या, मसल के क्रैम्स होता है, आपको पेन होना चालू हो जाएगा. जैसे आपकी बॉडी में ऑक्सीजन की कमी होने लग जाएगी आपके मसल्स क्या करेंगे, ग्लूकोज को तोड़ने लग जाएंगे वो बिना ऑक्सीजन के. आपको एनर्जी तो चाहिए, अब उससे क्या हो रहा है, एनएरोबिक रेस्पिरेशन से वहाँ पर क्रैम्स आने चालू हो गए आपके मसल्स में. क्या हो रहा है, क्रैम्स आने चालू हो गए. और अगर क्रैम्स आ रहे हैं आपकी मसल्स में दैट मीन्स आपको पेन होगा. उसको रिलीफ कैसे करते हैं, उसको रिलीफ कैसे करें, फर्स्ट ऑफ ऑल टेक अ ब्रेथ, ठीक है, थोड़ा सा रिलैक्स हो जाओ. एक्सरसाइज करने के बाद वी ऑलवेज टेक अ ब्रेक एंड देन वी डू द नेक्स्ट सेट. ऐसे ही होता है आपके जिम्स में या जहाँ पर भी हम एक्सरसाइज करते हैं, वेदर यू वी आर डूइंग डांसिंग, डूइंग एनी सॉर्ट ऑफ एक्टिविटी दैट रिक्वायर्स अ लॉट ऑफ एनर्जी, वी टेक अ ब्रेक ऑलवेज, ठीक है. हम पढ़ाई में ब्रेक लेते हैं ना, ऐसे हम एक्सरसाइज में भी ब्रेक लेते हैं, ठीक है. तो हम ब्रेक इसलिए लेते हैं कि ताकि आपका ऑक्सीजन लेवल थोड़ा ठीक हो सके बॉडी में, एंड जो क्रैम्स है, जो दर्द हो रहा है एनएरोबिक रेस्पिरेशन की वजह से, वो थोड़ा कम हो सके और लैक्टिक एसिड बनना बंद हो जाए, ठीक है. तो ये क्रैम्स अभी कम होंगे जब लैक्टिक एसिड बनेगा नहीं, और लैक्टिक एसिड तभी नहीं बनेगा जब आप बॉडी को ऑक्सीजन लेने दोगे, ठीक है. ब्रीदिंग रेट थोड़ा नॉर्मल होना चालू हो जाएगा, ओके, तभी आपका एरोबिक रेस्पिरेशन वापस से चालू हो जाएगा. नाउ दिस कैन बी रिलीव्ड बाय हॉट वाटर बाथ जिसमें आपकी बॉडी थोड़ी रिलैक्स हो सके, एंड दिस इम्प्रूव्स द सर्कुलेशन ऑफ द ब्लड एंड ऑक्सीजन सप्लाई. वी ऑल नो कि ब्लड ही है इकलौती चीज, ब्लड ही है जो सांस लेने के बाद ऑक्सीजन को पूरी बॉडी में कैरी करवाता है, ठीक है. और फिर क्या होता है, ये सेल्स के अंदर आपका ग्लूकोज तोड़ते हैं. अब बाई चांस ये सप्लाई मिले ही ना, तो सेल्स में जो ग्लूकोज है आपका वो टूटेगा नहीं, ठीक है, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में वो टूटेगा अपने आप ही. अगर वो अपने आप टूटना चालू हो गया बिकॉज आपकी बॉडी लगातार डिमांड कर रही है, तो बनेगा लैक्टिक एसिड एंड सम एनर्जी ऑफ कोर्स. और लैक्टिक एसिड बनेगा तो आपको हो जाएंगे क्रैम्स. सो मैं इसको जरा दोबारा से ड्रॉ कर देती हूँ, एक मिनट. ओके, सो लाइक आई वाज सेइंग, यस, सो बेसिकली हो क्या रहा है यहाँ पर, आपने लिया ऑक्सीजन अंदर, ठीक है, आपने लिया ऑक्सीजन अंदर, ठीक है, नोस नॉस्ट्रल से, ओके, ये ऑक्सीजन अंदर गया, ठीक है. अंदर जाने के बाद सेल्स के अंदर जो भी आपका ग्लूकोज है वो टूटेगा और वो देता है आपको एनर्जी जब भी आप नॉर्मल एक्टिविटी या नॉर्मल बेड भी रहो, ठीक है. अब वो कह रहा है कि अगर यू आर एक्सरसाइजिंग, अगर यू आर एक्सरसाइजिंग तो होगा क्या, कि
कि जो ग्लूकोज का इनटेक है वो हो सकता है कम हो जाए एकदम से, क्योंकि ब्रीदिंग रेट भी उतनी बढ़ानी पड़ती है। तो होगा क्या कि अगर इसका सप्लाई, ठीक है, इसका सप्लाई जो है वो कम हो जाए, ठीक है, तो जो आपके सेल्स में ग्लूकोज है बच्चा, जो आपकी सेल्स में ग्लूकोज है वो बिना ऑक्सीजन के, एक टाइम होगा जब ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी बिल्कुल, तो बिना ऑक्सीजन के भी टूटने लग जाएगा, पार्शियल ब्रेकेज जिसे हम कह रहे थे, और उससे भी एनर्जी निकलेगी, बट ऑल्सो यू विल गेट लैक्टिक एसिड बिकॉज देयर इज नो फुल्ली ग्लूकोज टूटा नहीं था, ऑक्सीजन था नहीं तो फुल्ली टूटा नहीं, तो लैक्टिक एसिड से क्या होगा बच्चा, आपको क्रैम्स फील होना चालू हो जाएंगे ड्यूरिंग व्हेन यू रिक्वायर मोर ऑक्सीजन, व्हेन यू रिक्वायर मोर एनर्जी एंड मोर ऑक्सीजन, ठीक है, ये तभी होता है, तब आपको क्रैम्स फील होने चालू हो जाएंगे, एंड ये सिर्फ हॉट मसाज या हॉट बाथ लेके यू कैन रिलैक्स एंड सर्कुलेशन ब्लड का थोड़ा बेटर हो जाएगा। तो बेसिकली हो क्या रहा है, आपके ब्लड में जा रहा है, सबसे पहले ऑक्सीजन कौन कैरी करवा रहा है, आपका ब्लड, आपका ब्लड ही कैरी करवा रहा है, ठीक है, तो वी नीड कि इसका सर्कुलेशन अच्छा रहे, इसका सर्कुलेशन अच्छा रहे ताकि ये ऑक्सीजन को हर जगह, हीमोग्लोबिन के साथ आपका क्या होता है बच्चा, हीमोग्लोबिन पिगमेंट होता है आपके ब्लड के अंदर, ठीक है, ये ऑक्सीजन के साथ अटैच होता है और ये पूरी बॉडी में कैरी करवाता है, ठीक है, अगर यही सर्कुलेशन ठीक ना हो ब्लड की, अगर सर्कुलेशन ऑफ ब्लड इज नॉट गुड इन योर बॉडी, तो ऑक्सीजन कैसे पूरी बॉडी में पहुंच पाएगा, तो उसकी डेफिशिएंसी होने लग जाएगी, तो फिर क्या होगा, ग्लूकोज अपने आप ही टूटने लग जाएगा और उससे बन जाएगा लैक्टिक एसिड, लैक्टिक एसिड बनेगा तो आपको क्रैम्स होने चालू हो जाएंगे, तो वी डोंट वांट दैट, ठीक है, ओके, सो दिस इज द होल थिंग कि व्हाई शुड वी ट्राई टू रिलैक्स फर्स्ट एंड देन स्टार्ट द न्यू एक्सरसाइज, तो ड्यू टू दिस मसल सेल्स में इंक्रीज हो जाएगा एंड इंक्रीज सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन रिजल्ट्स इन अ कंप्लीट ब्रेकडाउन ऑफ द लैक्टिक एसिड, फिर लैक्टिक एसिड नहीं बनेगा और आपका कार्बन डाइऑक्साइड पानी बनेगा नॉर्मल, जो हमारा रेस्पिरेशन होता ही है, दैट इज ग्लूकोज ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर प्लस ऑफकोर्स एनर्जी, ठीक है, ये आपका नॉर्मल रहेगा, फिर लैक्टिक एसिड नहीं बनेगा, जो हमारा एरोबिक रेस्पिरेशन है वो होगा, ठीक है, ओके, सो हम सम अप कर लेते हैं अब कि बेसिकली व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन एरोबिक एंड एनएरोबिक रेस्पिरेशन। सो मैंने क्या बताया आपको अभी तक मैंने आपको यही बताया कि एरोबिक रेस्पिरेशन में टकर्स इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, इट डज नॉट अकर्स इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, इट इज अ कंप्लीट ब्रेकडाउन ऑफ द ग्लूकोज, इट इज अ पार्शियल ब्रेकडाउन ऑफ द ग्लूकोज, ओके, एंड प्रोडक्ट क्या था आपकी रिएक्शन की, प्रोडक्ट्स क्या थे जब आप रिएक्शन लिखते हो, ओनली कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर, एंड इसमें क्या हो रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड एंड लैक्टिक एसिड इज है, कार्बन डाइऑक्साइड प्लस लैक्टिक एसिड इज देयर, जिसकी वजह से आपको क्रैम्स हो रहे थे, ठीक है, अ लार्ज अमाउंट ऑफ एनर्जी इज प्रोड्यूस ड्यूरिंग एरोबिक रेस्पिरेशन, लेस अमाउंट ऑफ एनर्जी इज प्रोड्यूस ड्यूरिंग एनएरोबिक रेस्पिरेशन, ठीक है, लेस एनर्जी निकलती है बिकॉज देयर इज अ पार्शियल ब्रेकेज ऑफ ग्लूकोज, थोड़ी कम एनर्जी देखने को मिलती है, और यहाँ पर क्या हो रहा है, काफी एनर्जी निकल रही है आपकी एरोबिक रेस्पिरेशन से, बिकॉज पूरा ग्लूकोज टूट रहा है और पूरा ग्लूकोज यूटिलाइज हो रहा है एनर्जी बनाने में, इसलिए आपको ज्यादा एनर्जी मिलती है एरोबिक रेस्पिरेशन में विथ प्रेजेंस ऑफ योर ऑक्सीजन, इसमें एनएरोबिक रेस्पिरेशन में आपको थोड़ी कम एनर्जी मिल रही है, ठीक है, ओके, नाउ लेट्स टॉक अबाउट ब्रीदिंग, नाउ लेट्स फर्स्ट ब्रीथ एंड लेट्स टॉक अबाउट दिस, इट इज अ प्रोसेस इन विच योर एयर रिच इन ऑक्सीजन, हम सबको पता है दिस 21% राइट ऑफ ऑक्सीजन गैस इन एटमोसफेयर, तो हम उसी में से ऑक्सीजन अंदर लेते हैं एंड वी गिव आउट योर कार्बन डाइऑक्साइड, दैट ओनली प्रोसेस इज नोन एज योर ब्रीदिंग, ठीक है, वी हैव रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स फॉर दैट, वी हैव लंग्स, वी हैव नॉस्ट्रल्स, राइट, वी टेक इन द ऑक्सीजन, वी गिव आउट कार्बन डाइऑक्साइड, उसका पूरा इंतजाम हमारी बॉडी में होता है, सो ब्रीदिंग हैपेंस इन टू स्टेप्स, फर्स्ट इनहेलेशन देन एक्सहेलेशन, सो होता क्या ऐसा इनहेलेशन एंड एक्सहेलेशन, उसकी बात हम करेंगे मैकेनिज्म क्या है, बट फर्स्ट लेट्स जस्ट टॉक अबाउट द डेफिनेशन, ठीक है, तो टेकिंग इन द एयर रिच इन ऑक्सीजन इनटू आवर बॉडी इज कॉल्ड इनहेलेशन, ठीक है, जब हम ऑक्सीजन ले रहे होते हैं अंदर, दैट इज नोन एज इनहेलेशन, and giving out the carbon dioxide from our body to the external environment is called exhalation, उसे हम कहते हैं exhalation, ठीक है, so taking the oxygen is inhalation and giving out the carbon dioxide is your exhalation, so basically you're just exchanging the gases, ठीक है, you're just exchanging the gases inside your body and you're giving out it in the environment, right, so this whole process happens in two steps, that is inhalation, exhalation, and you're just exchanging the gases, ठीक है, that is required, आप अंदर ले लेते हो, जो required नहीं होता बाहर फेंक देते हो, ठीक है, चलो, what is breathing rate, what is your breathing rate,
ओके. द नंबर ऑफ टाइम्स अ पर्सन ब्रीद इन अ मिनट इज टर्म्ड एज अ ब्रीदिंग रेट. कितना आप एक मिनट में ब्रीथ करते हो दैट इज नोन एज योर ब्रीदिंग रेट. ठीक है, एक मिनट के अंदर में कितनी बार सांस ले रही हो, कितनी बार इनहेलेशन एक्सहेलेशन कर रही हो, दोनों चीजें, दैट इज इन वन मिनट. सी यहाँ पर भी रेट यूज कर रहा है ना, तो रेट का मतलब ही टाइम के हिसाब से होता है बच्चा. ठीक है, टाइम अगर मैं टाइम को सोच के अगर मैं किसी प्रोसेस के बारे में बात कर रही हूँ कि फॉर सपोज लाइक फॉर एग्जांपल ये गाड़ी इस रेट से तेजी से भाग रही है, दैट मींस कि मैं एक पर्टिकुलर टाइम को सेट करके बोल रही हूँ उस टाइम पे उसकी स्पीड क्या थी, तो मैं बोलूँगी कि इसका रेट, जो कार का रेट है वो इतने टाइम पीरियड में ऐसा चल रहा है. ठीक है, इट इज़ गोइंग फास्ट, दैट मीन्स कि रेट इज इंक्रीजिंग. तो रेट इज बेसिकली विद रिस्पेक्ट टू टाइम. ठीक है, किसी भी प्रोसेस को अगर आप उसकी रेट के बारे में बात कर रहे हो दैट मीन्स यू आर टॉकिंग अबाउट द टाइम. ठीक है, ओके. द नंबर ऑफ टाइम्स अ पर्सन ब्रीद इन अ मिनट इज नोन एज योर ब्रीदिंग रेट. सो नंबर ऑफ टाइम्स हाउ मच यू आर ब्रीदिंग इन अ मिनट, इन वन मिनट हाउ मच यू आर ब्रीदिंग, इनहेलिंग एक्सहेलिंग, कितना गैस इधर उधर कर रहे हो आप. ठीक है, उसको हम कहते हैं ब्रीदिंग रेट. अब लेट्स जस्ट टॉक अबाउट द एडल्ट ह्यूमन बींग. एडल्ट ह्यूमन बींग को अगर देखा जाए तो दे इनहेल एंड एक्सहेल 15 टू 18 टाइम्स इन अ मिनट, एटलीस्ट 18 टाइम नॉर्मली, 15 से 18 टाइम. मैंने कभी नोटिस नहीं किया वन मिनट में यू कैन डू दिस. एक मिनट में आप कितनी बार ब्रीथ कर रहे हो आप उसका एक रेंज सेट कर सकते हो. एंड इट इज एवरेज ब्रीदिंग रेट ऑफ एन एडल्ट. एक एवरेज लिया गया है कि सबका नोट क्या होगा, दैट इज नॉट पॉसिबल कि सबका सेम ही हो. ठीक है, कि किसी का 18 भी दिख सकता है, किसी का 17 जा रहा होगा, किसका 17.5 जा रहा होगा, किसी का 19 भी जा रहा होगा, 15 जा रहा होगा. तो एक रेंज अगर आप नोटिस करो इट इज़ अराउंड 15 to 18. ठीक है, 15 to 18 टाइम्स अ मिनट. ओके, सो दिस इज द एवरेज. एवरेज लिया गया, एक सर्वे लिया गया होगा सबका, उसमें से एक एवरेज निकाला होगा कि किस रेंज के बीच में सबका पहुँच रहा, दैट इज 15 to 18. ओके, तो एक एडल्ट ह्यूमन बींग का 15 से 18 टाइम्स का ब्रीदिंग रेट होता है. ओके, नाउ ब्रीदिंग रेट ऑफ अ पर्सन इज नॉट ऑलवेज कॉन्स्टेंट, हमेशा कॉन्स्टेंट नहीं होता. जैसे मैंने आपको बताया चेंजेस हो सकते हैं, इट चेंजेस अकॉर्डिंग टू द ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट. ठीक है, जैसे कि मान लेते हैं मैं सो रही हूँ, आई एम स्लीपिंग, अभी मेरी एक्टिविटी कुछ है नहीं, तो मेरी ब्रीदिंग रेट बहुत नॉर्मल होगी, नॉर्मल ब्रीथ कर रही होंगी. सिंस मेरे को ऑक्सीजन अभी इतना नहीं चाहिए कि मेरे को ग्लूकोज तोड़े और फिर ग्लूकोज एनर्जी दे, अभी मेरे को एनर्जी की रिक्वायरमेंट है ही नहीं, आई एम स्लीपिंग राइट नाउ, आई एम नॉट डूइंग एनी काइंड ऑफ एक्टिविटी. ठीक है, तो अभी मेरा ब्रीदिंग रेट बहुत नॉर्मल होगा बिकॉज मेरे को ऑक्सीजन की अभी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है. ठीक है, हालांकि एनर्जी आपका स्टोर होती रहती है बट स्टिल ब्रीदिंग रेट काफ़ी नॉर्मल होगा, काफ़ी स्लो होगा. ठीक है, सो ब्रीदिंग रेट आपका हर सिचुएशन में, इनफैक्ट जेंडर में भी अलग अलग होता है. ठीक है, देयर आर सम फैक्टर्स लाइक जेंडर में भी वुमेन एंड मेन में थोड़ा अलग पाया जाता है, आपके डिफरेंट काइंड ऑफ एक्टिविटीज़ में अलग अलग होता है आपका ब्रीदिंग रेट, लाइक एक्सरसाइजिंग में अलग होगा, स्लीपिंग में अलग होगा, नॉर्मल रेट आपका अलग होगा. ठीक है, तो ब्रीदिंग रेट इज़ समवट फास्टर इन वुमेन. अगर हम वुमेन एंड मेन के बीच में या चिल्ड्रंस के बीच में कंपैरिजन करें तो मेन इन चिल्ड्रन से ज़्यादा वुमेन में बहुत बहुत हाई रेट होता है, थोड़ा सा हाई रेट होता है, लाइक इट इज़ हायर 20-30 टाइम्स पर मिनट देन एडल्ट्स. ठीक है, काफ़ी ज़्यादा हाई है वुमेन में. And breathing rate is slowest while sleeping as less energy is required, while maximum during heavy exercise like running, weightlifting, and much energy is required. Increased breathing rate provides a greater amount of your air entry into the lungs. होता क्या बच्चा, जब आपको एक्सरसाइज कर रहे हो तो ब्रीदिंग रेट इंक्रीज हो जाता है, आपको और ऑक्सीजन चाहिए होता है अंदर, वरना क्रैम्स होना चालू हो जाएंगे अगर ऑक्सीजन नहीं पहुँचेगा सारे मसल्स में, राइट सारे मसल्स में जहाँ जहाँ आपको एनर्जी चाहिए, अगर वहाँ तक ऑक्सीजन नहीं पहुँचा तो क्रैम्स आना चालू हो जाएंगे, पेन होना चालू हो जाएगा, वीकनेस होना चालू हो जाएगी, सफोकेशन होना चालू हो जाएगी, राइट. सो वी रिक्वायर ऑक्सीजन, वो भी ग्रेटर अमाउंट में व्हेन वी आर डूइंग सम काइंड ऑफ हैवी एक्सरसाइज या हैवी एक्टिविटी. ठीक है, सो उससे क्या होता है, और हवा आपके अंदर जाती है लंग्स की तरफ और ज़्यादा फिल्टर आउट होता है, तो ब्रीदिंग रेट क्या होता है, बढ़ जाता है. एक मिनट में आपका ब्रीदिंग रेट विल इंक्रीज इफ यू आर डूइंग सम काइंड ऑफ हैवी वर्क, क्योंकि आपके ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट उस टाइम थोड़ी ज़्यादा होती है कंपेयर टू योर स्लीपिंग एंड नॉर्मल यू जस्ट सिटिंग ऑल्सो. आई एम जस्ट सिटिंग राइट नाउ, तो मेरी जो ब्रीदिंग रेट है इट इज नॉर्मल. ओके ओके, सो वाइल मैक्सिमम इज ड्यूरिंग द हैवी एक्सरसाइज, इट इज लोएस्ट वाइल स्लीपिंग. ओके, सो इंक्रीज ब्रीदिंग रेट प्रोवाइड्स अ ग्रेट अमाउंट ऑफ एयर एंट्री इन टू लंग्स, हेंस ब्लड कैन एब्जॉर्ब मोर ऑक्सीजन एंड फास्टर ब्रीदिंग सप्लाईज मोर ऑक्सीजन टू द बॉडी सेल फॉर प्रोड्यूसिंग मोर एनर्जी. बेसिकली व्हाट यू आर डूइंग इज यू टेकिंग द ऑक्सीजन, अब ऑक्सीजन ले रहे हो, ठीक है, ब्लड्स में गया, ब्लड वेसल्स में गया, and it is transported to every part
फिर जाके ग्लूकोज के साथ रिएक्शन हुआ, इसका ब्रेकेज हुआ, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर में, ठीक है, एंड प्लस ऑफ कोर्स एनर्जी में, एंड दिस इज हाउ यू गेट द एनर्जी. सो मोर एनर्जी इज रिक्वायर्ड, तो मोर ऑक्सीजन इज ऑल्सो रिक्वायर्ड, ठीक है, उतनी हवा एंटर भी होगी लंग्स में, जितना रिक्वायर्ड है आपका क्या ऑक्सीजन, ठीक है, और उतना ही आपका सर्कुलेशन भी होना चाहिए ब्लड का कि वो जल्दी जल्दी हर पार्ट में पहुंच सके. दिस इज द होल प्रोसेस. ओके, चलो, दिस इज द होल थिंग एंड लेट्स मूव ऑन. सो व्हाई डू यू फील मोर हंग्री आफ्टर एक्सरसाइज? नाउ द थिंग इज, आपका ग्लूकोज टूट रहा है, आपका ग्लूकोज टूट रहा है क्योंकि और एनर्जी चाहिए. अगर आपका ग्लूकोज टूटता ही रहेगा एनर्जी लेने के लिए, एनर्जी देने के लिए, सप्लाई करने के लिए, तो आपको कभी ना कभी तो और ग्लूकोज की रिक्वायरमेंट होगी, ये कभी ना कभी तो खत्म होगा, तो आपको और खाना तो खाना ही पड़ेगा ना. इसीलिए यू फील मोर हंग्री वाइल एक्सरसाइजिंग या आफ्टर एक्सरसाइजिंग. ड्यूरिंग हैवी एक्सरसाइज द ब्रीदिंग रेट कैन इंक्रीज 25 times per minute, ठीक है, ये बढ़ सकता है आपका 18 से 25 के तरफ. और ऑक्सीजन चाहिए तो ब्रीदिंग रेट तो बढ़ेगा एक्सरसाइजिंग में, बट ऑल्सो फूड इज मोर रिक्वायर्ड. सो वेन वी फील ड्राउजी, स्लीपी, टायर्ड, और वी यॉन ऑल्सो, बस बहुत थक गए, बहुत एक्सरसाइज कर ली, दैट इज ओपन योर माउथ वाइड टू टेक अ लॉन्ग डीप ब्रेथ ऑफ एयर. ऐसे करते हो आप, राइट, यू डू इट बिकॉज यू रिक्वायर मोर ऑक्सीजन और यू आर मच टायर्ड बिकॉज लेस फूड इज इनसाइड योर बॉडी राइट नाउ. अभी आपको और खाना खाना है, आपकी बॉडी ये बता रही है, ठीक है, बड़ी भूख लगती है आफ्टर डूइंग एक्सरसाइज या सम सॉर्ट ऑफ हैवी एक्सरसाइज या वॉकिंग या रनिंग या साइकिलिंग ऑल्सो. जैसे आप खेल के आते हो गए शाम को, राइट, आप खेल के आते हो, यू आर लाइक बस बहुत हो गया, थक गए, ठीक है, एंड यू नीड फूड, फटाफट से कुछ खाना है, ठीक है, कुछ एनर्जी ड्रिंक लेनी है. सो होता क्या है बेसिकली, एनर्जी ड्रिंक, या यू टॉकिंग अबाउट फूड, यू गिविंग मोर एनर्जी टू योर बॉडी राउ, ठीक है, क्योंकि एनर्जी थोड़ी लो हो गई है, ठीक है, थोड़ा ब्रीदिंग रेट काफ़ी फास्ट है खेलने के बाद, उसको भी नॉर्मल करना है, बट मोर इम्पॉर्टेंटली यू रिक्वायर एनर्जी नाउ, आपको और एनर्जी चाहिए होगी, आप थक गए हो, ठीक है, एनर्जी थोड़ी कम है बॉडी में, आप अंदर काफ़ी यूज हो चुके ऑलरेडी, एंड यू रिक्वायर मोर ग्लूकोज टू ब्रेक टू मेक दैट एक्स्ट्रा एनर्जी नाउ, ठीक है, तो आपको खाना और आप एनर्जी ड्रिंक्स या ड्रिंक्स उसके बाद इसी ले लेते हो, ठीक है, बिकॉज अवर ब्रीदिंग रेट स्लोज डाउन एंड बॉडी डज नॉट रिक्वायर नॉट रिसीव सफिशियंट एनर्जी और ऑक्सीजन, इसलिए हम थोड़ा स्लीपी एंड ड्राउजी फील करते हैं जब ऑक्सीजन की कमी या एनर्जी की कमी होने लग जाती है बॉडी के अंदर, वी फील ड्राउजी एंड स्लीपी एंड टायर्ड, ठीक है. चलिए आगे बढ़ते हैं. मैकेनिज्म ब्रीदिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, बच्चा इसको ध्यान से सुनना, ठीक है ना. तो मैकेनिज्म ब्रीदिंग हैपन्स इन 4 points. आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट द 4 points नाउ. नाउ वी ऑलरेडी नो कि हवा अंदर जाती है, पूरे ब्लड स्ट्रीम में पहुंचता है आपको ऑक्सीजन, और ब्रेकेज होता है आपका ग्लूकोज का. वी ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट दिस. ब्रीदिंग कैसे हो रही है आपके बच्चा? नॉस्ट्रल, नोज के थ्रू यू टेक इन द हवा, यू टेक इन द ऑक्सीजन. अब हवा क्या है? हवा में तो मिक्सचर है, हवा इज अ मिक्सचर ऑफ एवरीथिंग. इट इज अ मिक्सचर ऑफ एवरीथिंग. इट इज अ मिक्सचर ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, इट इज अ मिक्सचर ऑफ योर ऑक्सीजन, इट इज अ मिक्सचर ऑफ योर नाइट्रोजन, ठीक है. इट इज कम्प्लीटली अ मिक्सचर ऑफ एवरीथिंग राइट नाउ. तो सारी की सारा हवा जा रही है, तो वी नीड टू फिल्टर. ऑक्सीजन के अलावा हमें सब कुछ बाहर फेंकना होगा, ठीक है. तो नॉर्मली वी टेक इन द एयर थ्रू आवर नॉस्ट्रल्स एंड वी इनहेल द योर एयर, इट मेक्स थ्रू आवर नॉस्ट्रल्स इन टू द नेजल कैविटी. तो नॉस्ट्रल से आपकी नेजल कैविटी में आपकी हवा जाती है, एंड फ्रॉम द नेजल कैविटी द एयर रीचेज आवर लंग्स एंड थ्रू द विंड पाइप, ठीक है. लंग्स आर प्रेजेंट इन द चेस्ट कैविटी एंड दिस कैविटी सराउंडेड बाई रिब्स ऑन द साइड्स एंड द मस्कुलर शीट जो है डायफ्रेगम उसके नीचे लंग्स के फॉर्म्स द फ्लोर ऑफ द चेस्ट कैविटी. सो बेसिकली हो क्या रहा है आपका, आपने लिया नोज, नॉस्ट्रल्स, योर पूरी आपकी जो कैविटी थी, ठीक है, पूरा नॉस्ट्रल कैविटी की तरफ गया, ठीक है. लेट मी शो यू दिस डायग्राम. आपका हुआ क्या, नॉस्ट्रल्स इनटू नेजल कैविटी के बाद लंग्स थ्रू विंड पाइप एंड देन यू मूव टू जो भी उसके बाद होगा. तो बेसिकली आई एम जस्ट टेलिंग यू द डायग्राम, ठीक है. आपका नॉस्ट्रल से गया कहाँ पर, नेजल कैविटी, ठीक है, नेजल कैविटी में गया. एंड देन वॉट इज हैपनिंग इज बच्चा, आपका जितनी भी हवा थी फिर वो क्या गई आपके विंड पाइप के थ्रू योर लंग्स. एंड लंग्स के बाद आपके डायफ्रेगम भी है, उसमें चेस्ट कैविटी के अंदर आपका ये पूरा का पूरा
ठीक है, चेस्ट कैविटी जब एंड होती है तो आपको डायफ्रेगम दिखेगा, दैट इज अ मस्कुलर शीट जिसके कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होने से बहुत फर्क पड़ता है. तो लेट्स सी कि बेसिकली हो क्या रहा है. दिस इज द थिंग. तो बेसिकली देयर टू थिंग्स, इनहेलेशन एंड एक्सहेलेशन, राइट. तो इनहेलेशन में क्या हो रहा है, दिस इज योर ट्रैचिया, ठीक है, एंड दिस इज योर लंग्स एंड आपके जो छोटे छोटे एयर सैक्स हैं एंड डायफ्रेगम, ठीक है. जितने एयर सैक्स होंगे उतना कैरी कर पाएगी लंग्स आपकी हवा. तो एयर सैक्स तो ठीक है लंग्स के अंदर होता है, उतना ही आप हवा को स्टोर कर पाते हो, यू यूज द एयर. तो स्टोर कहाँ पर होती है, टेम्प्ररी, मतलब उस टाइम के लिए जब तक एयर आपके अंदर गई है वो कहाँ स्टोर हो रही है, एयर सैक्स में. जो लंग्स हैं उसमें जितने एयर सैक्स होंगे उतना आप एयर को अंदर ले पाओगे, ठीक है, ताकि वो एयर सैक्स में फिल हो जाए, ठीक है. तो ये तो बहुत सारे होते हैं आपके लंग्स के अंदर, बट वी आर टॉकिंग अबाउट कि कब आपका डायफ्रेगम रिलैक्स होता है और कब वो कॉन्ट्रैक्ट होता है. तो बच्चा देखो, सिंपल सी भाषा में ये ध्यान रखना, ये हमेशा ध्यान रखना कि जितनी वॉल्यूम होगी उतना प्रेशर कम होगा. जितनी वॉल्यूम होगी उतना प्रेशर क्या होगा आपका, कम होगा, ठीक है. इन दोनों को ध्यान रखना कि जितनी वॉल्यूम बढ़ती जाएगी उतना प्रेशर कम होता जाएगा, ठीक है. तो हो क्या रहा है कि दीज आर योर लंग्स, लेट्स से आई एम हॉरिबल, ओके, ये हॉरिबल डायग्राम बिल्कुल भी मत देखना, पेन टैब से मेरा यही बन रहा है अभी. तो यस, लंग्स क्या कर रहे हैं बच्चे, डायफ्रेगम कंट्रोल कर रहा है अपने कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्शन से, जो आपके मस्कुलर शीट नीचे थी, ठीक है. अब हो क्या रहा है बच्चा कि जितनी वॉल्यूम लंग्स में होगी, जितनी ये वॉल्यूम होगी उतना उसका प्रेशर लो होगा, और जितनी उसकी कम वॉल्यूम होगी, ठीक है, जितनी उसकी कम वॉल्यूम होगी उतना हाई प्रेशर होगा. सी, इट इज सिंपल फिनोमेना. जितना मैं टाइट कम वॉल्यूम का बॉक्स रखती हूँ उतना हवा का प्रेशर उसके अंदर बहुत होता है, क्योंकि जगह कम है तो एयर मॉलिक्यूल्स बहुत ज्यादा वाइब्रेट कर रहे हैं, प्रेशराइज्ड बहुत है. कम वॉल्यूम में यू फील प्रेशराइज्ड, इसीलिए लेस वॉल्यूम में हाई प्रेशर रहता है, और लो वॉल्यूम जितना फैला हुआ होता है ना उतना हवा भी फैली हुई होती है उसमें, तो प्रेशर थोड़ा हवा का कम रहता है. तो लो प्रेशर एंड हाई प्रेशर रीजन आपको समझ आ गया हो, लेट मी टेल यू कि हवा हमेशा एयर कहाँ से कहाँ जाती है, हवा भी हाई प्रेशर रीजन से लो प्रेशर रीजन में जाती है, ठीक है. हवा भी क्या करेगी, जहां पर हाई होगा वो वहां नहीं रहना चाहेगी, वो हाई से लो की तरफ जाना चाहेगी, ठीक है. सो बेसिकली हाई टू लो जाएगी आपकी हवा हमेशा, ठीक है. चाहे बाहर का प्रेशर कम हो या अंदर का प्रेशर कम हो, उस हिसाब से अंदर बाहर आपकी हवा करेगी. दिस इज हाउ एक्सचेंज of gases takes place. This is how exchange of gases takes place. ठीक है, तो हो क्या रहा है बच्चा, जैसे आपने वॉल्यूम बढ़ाई तो वॉल्यूम कैसे होती है, जैसे ही आपका डायफ्रेगम कॉन्ट्रैक्ट करता है, जैसे ही आपका डायफ्रेगम कॉन्ट्रैक्ट करता है, ठीक है, उसमें क्या होता है, वॉल्यूम इंक्रीज हो जाती है, यहाँ पर वॉल्यूम इंक्रीजेस. और अगर ये रिलैक्स होता है तो ये यहाँ को आ जाएगा, बिल्कुल रिलैक्स होते हुए क्या होगा, ये लंग्स को टाइट कर देगा. अगर ये रिलैक्स हुआ तो ये ऊपर की तरफ आ जाएगा, और अगर ये आपका कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है तो ये नीचे को टाइट हो जाता है. तो इससे क्या होता है, यहाँ पर वॉल्यूम मिल जाती है और यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर लेस वॉल्यूम है, यहाँ पर क्या हो रहा है आपका, लेट मी ड्रॉ दिस अगेन, ठीक है. तो अभी ये क्या है आपका, रिलैक्स हो रखा है, ये रिलैक्स हो रखा है अभी, ठीक है. एंड यहाँ पर क्या हो गया, आपकी लेस वॉल्यूम हो गई, दैट मींस हाई प्रेशर. अब होगा क्या, मेरे को खुद बताओ, अगर वॉल्यूम इंक्रीज हो रखी है तो हवा अभी लो प्रेशर में, तो आपकी जितनी भी हवा हाई प्रेशर में है, बाहर हाई होगा अंदर लो हो रखा है, ठीक है, अंदर क्या हो रखा है अभी, लो प्रेशर. तो हवा हमेशा अंदर से बाहर, बाहर से अंदर को आएगी, मतलब जो आपकी आउटसाइड वाली हवा जो हमें अंदर चाहिए, ऑक्सीजन गैसेस एंड अदर गैसेस एज वेल, सारा मिक्सचर होते हुए आता है आपका जो एयर है वो बाहर से अंदर आएगी. क्यों, क्योंकि आपका अभी लंग्स का जो प्रेशर है वो कम है, एंड एयर ऑलवेज मूव्स फ्रॉम हाई प्रेशर टू लो प्रेशर, राइट. तो हवा क्या कर रही है अभी, हवा बाहर से अंदर इसलिए आ रही है क्योंकि बाहर अभी आपका हाई हो रखा है कंपेयर टू योर अंदर की प्रेशर से.
तो आपका अंदर का प्रेशर अभी काफी लो है लंग्स का और बाहर का प्रेशर हाई है, इसलिए आपकी सारी गैसेस अंदर घुस रही हैं. तो दिस इज हाउ यू एक्सचेंज द गैसेस. अब अगर मैं बात करूं कि अगर बाहर लेस हो, ठीक है, बाहर लेस हो, अगर बाहर आपका प्रेशर लेस हो और यहां पर क्या हो, मोर प्रेशर इज देयर बिकॉज लेस वॉल्यूम इज देयर. तो अगर अंदर आपका प्रेशर बढ़ जाए और बाहर प्रेशर कम हो जाए आप कंपैरिजन में, तो अब क्या होगा, एयर हमेशा हाई प्रेशर टू लोअर प्रेशर में जाएगी, मतलब अंदर से बाहर. दैट मीन्स यू आर एक्सहेलिंग, ठीक है. अब यहाँ पर क्या हो रहा है, एक्सहेलिंग हो रही है. तो यहाँ पर आपने एक्सहेल कर दिया बिकॉज बाहर का प्रेशर कम था, इसलिए बाहर चलेगी गैसेस. और यहाँ पर आपने क्या किया, इनहेल, क्योंकि आपका क्या हुआ, अंदर प्रेशर कम था, तो इसलिए आपका बाहर से हाई प्रेशर से हवा अंदर को जा रही थी, ठीक है. तो आपको बस एक ही फंडा याद रखना है, दैट इज व्हेन एयर गोज फ्रॉम हाई प्रेशर टू लो प्रेशर. और कब आपका प्रेशर अंदर का ज्यादा है कम है, आप वॉल्यूम से चेक कर सकते हो ऑफ योर लंग्स, ठीक है. चलिए हम बात कर रहे थे इसकी. तो यू कैन सी एक्सहेलिंग के टाइम पे ये रिलैक्स होता है तो ये ऊपर आ जाता है, तो उससे वॉल्यूम कम हो जाती है आपकी लंग्स की. और अगर वॉल्यूम कम हो गई तो इसके अंदर प्रेशर बढ़ जाता है और ये सारी गैसेस बाहर को निकलती है. बट वेन वी ब्रीद इन, इनहेलेशन जब होता है तो डायफ्रेगम क्या करता है, कॉन्ट्रैक्ट होकर नीचे चले जाता है और उससे क्या होता है, लंग्स में बहुत जगह बन जाती है, मोर वॉल्यूम एंड लेस प्रेशर. तो उससे क्या होता है, बाहर का जितना हाई प्रेशर है उससे हवा अंदर को आ जाती है. दिस इज ब्रीदिंग इन एंड ब्रीदिंग आउट, ठीक है. चलिए, व्हेन वी से स्मोकिंग इज इंजरियस टू हेल्थ, हम ऐसा क्यों बोलते हैं बच्चा, व्हाट इज द मेन रीजन कि स्मोकिंग इज इंजरियस टू हेल्थ. नाउ द थिंग इज, जो भी आपका टबैको या बीड़ी सिगरेट सिगार जो भी है, ये चीज़ें बहुत डैमेज करती हैं आपके लंग्स को, ये आपने सुना होगा, ठीक है. लंग्स की कैपेसिटी सांस लेने की कम होने लग जाती है एंड ऑक्सीजन कैरी करने की, हवा स्टोर करने की भी कम हो जाती है व्हेन वी आर इन्वॉल्व इन सम काइंड ऑफ एक्टिविटी लाइक स्मोकिंग एंड सच थिंग्स, ठीक है. तो टबाको भी आपका डैमेज करता है लंग्स को इन मेनी वेज लाइक ब्रीदिंग, आपको सांस नहीं आएगी, कैंसर कैन हैपन, हार्ट डिजीज हो सकते हैं एंड इट अफेक्ट्स द पीपल अराउंड यू ऑल्सो, ठीक है. यू मस्ट हैव सीन समवन स्मोकिंग, तो वो क्या करते हैं, व्हेन दे स्मोक वो अपनी हेल्थ तो खराब कर ही रहे हैं, वो जो आसपास भी लोग होंगे ना जो स्मोक अंदर इनहेल कर रहे होंगे उनके साथ साथ उनकी भी हेल्थ में असर पड़ता है, पर सबसे ज़्यादा उन्हीं को पड़ता है जो खुद भी स्मोकिंग कर रहे होते हैं, ठीक है. तो अगर आसपास कोई होगा बच्चा तो उन्हें भी फ़र्क पड़ेगा और उन्हें भी फ़र्क पड़ेगा जो स्मोकिंग कर रहे हैं. तो फ़र्क कुछ ऐसे पड़ता है कि उनको ब्रीदिंग प्रॉब्लम होने लग जाती है आफ्टर सम टाइम एंड हार्ट डिजीज हो सकते हैं, उन्हें कैंसर हो सकता है लॉन्ग टर्म में, ये सारी डिजीज स्मोकिंग साथ में लेके आता है, ठीक है. बट व्हेन आई टॉक अबाउट दिस, तो स्मोकिंग बेसिकली करता क्या है, स्मोकिंग एक्चुअली डिस्ट्रॉयज द टाइनी एयर सैक्स, जो आपके एयर सैक्स में बोल रही थी लंग्स में जो होते हैं, या एवोली आप बोल सकते हो, होता क्या है लंग्स में, दे अलाउ द ऑक्सीजन गैसेस, ठीक है, वो स्टोर कर रहे हैं और आपका एक्सचेंज ऑफ गैसेज वहीं से हो रहा है, ठीक है. ऑक्सीजन एक्सचेंज सब कुछ आपका एयर सैक्स में हो रहा है, ठीक है. अगर ये नहीं होंगे तो मैं कैसे बोलूँगी हवा कहाँ से एक्सचेंज होगी, ठीक है. तो वैन यू स्मोक यू आर डैमेजिंग द एयर सैक्स, तो बेसिकली जब हम स्मोक कर रहे हैं तो हम इन्हीं को डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, हम एयर सैक्स को डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, हम उनकी क्वांटिटी कम कर रहे हैं लंग्स के अंदर. अगर इनकी क्वांटिटी कम होगी तो एक्सचेंज कैसे होगा, और अगर एक्सचेंज नहीं होगा तो हमें सांस लेने में दिक्कत होगी, राइट. इसलिए कहा जाता है कि बच्चे स्मोकिंग इज इंजरियस टू हेल्थ बिकॉज ये एयर सैक्स डिस्ट्रॉय करने लग जाता है हमारे लंग्स के. और अगर ये होता गया तो लॉन्ग रन में कैंसर होने की पूरी संभावना होती है, लंग कैंसर होने की, ठीक है. ओके, लेट्स टॉक अबाउट स्नीजिंग. यस, व्हेन वी स्नीज, हम ऐसा क्यों होता है कि सारे पार्टिकल्स छींक सब कुछ बाहर निकल आती है और वो काफ़ी डिस्टेंस तक भी जाती है, इसलिए वी ऑलवेज कवर फ्रॉम आवर हैंड्स या बेस्ट विल बी फ्रॉम एन हैंडकरचीफ, या वी डू लाइक दिस कि सीधे हाथ, सिंस वी यूज आवर हैंड्स फॉर वेरियस एक्टिविटीज, वी आर ऑलवेज एडवाइस कि स्नीजिंग ऐसे करो या स्नीजिंग ऐसे करो, ठीक हो ऐसे, ठीक है, जिससे आपके हाथ यूज ना हो, यू कैन यूज योर हैंडकरचीफ लाइक दैट एंड यू कैन यू नो क्लीन आफ्टर दैट. बेसिकली स्नीजिंग में होता क्या है कि व्हेन यू इनहेल द ऑल द एयर, एयर में आप सबको पता है कि बहुत सारे बाकी पार्टिकल्स भी होते हैं लाइक डस्ट पार्टिकल, पोलन, स्मोक, ये सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है. सो देयर पार्टिकल्स आर एलर्जेंस, ठीक है, ये एलर्जेंस आपके होंगे जो आपकी बॉडी को नहीं चाहिए, तो वो छींक से क्या होता है, आपकी बॉडी बाहर फेंक देती है. यू डोंट रिक्वायर डस्ट या स्मोक, तो नॉस्ट्रल्स में क्या होते हैं, फंस जाते हैं आपके नॉस्ट्रल्स में, सांस लेते वक्त आपके ये जो आपके फाइन हेयर्स हैं ना आपके नाक में, ये है क्यों, टू फिल्टर आउट द थिंग्स यू डोंट रिक्वायर,
ठीक है, तो हवा में जो फालतू की चीजें भरी हुई हैं जो भी साथ में आती है, हमें तो ऑक्सीजन चाहिए, हमें मतलब ही नहीं किसी और चीज से, तो हम चाहते हैं कि सिर्फ ऑक्सीजन अंदर जाए और जो बाकी चीजें हैं वो बाहर की बाहर रह जाए, हमें स्नीज आउट कर दो। जो भी आपका डस्ट पार्टिकल, स्मोक पार्टिकल, आजकल पॉल्यूशन बहुत हो रहा है, तो नॉस्ट्रल्स जो आपके फाइन हेयर्स है ना, ये फिल्टर आउट कर देते हैं, और जब वो चीज़ वहाँ पर रह जाती है तो स्नीजिंग से वो चीज़ें बाहर निकल आती हैं। ठीक है, दिस इज योर होल प्रोसेस ऑफ योर स्नीजिंग, कि स्नीजिंग करते क्यों है। ठीक है, बिकॉज ऑफ द फॉरन पार्टिकल्स दैट वी डोंट रिक्वायर। ओके, लेट्स टॉक अबाउट योर कार्बन डाइऑक्साइड। ओके, सो द एयर इज अ मिक्सचर ऑफ गैसेस लाइक नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड लाइक वी डिस्कस्ड। The difference between the inhaled gas and exhaled air is that the inhaled air contains more oxygen and while exhaled contains more carbon dioxide. Basically होता क्या है, मिक्सचर तो होता ही हमेशा, पर जब आप इनहेल कर रहे हो तो उसमें ज़्यादा फिल्टर होकर क्या आ रहा है, ऑक्सीजन, एंड जब आप बाहर फेंक रहे हो तो उसमें ज़्यादा क्वान्टिटी किसकी होगी, कार्बन डाइऑक्साइड की। ठीक है, तो येस, एक्सहेल्ड एयर कंटेन्स मोर वाटर वेपर देन द इनहेल्ड एयर। ये एक और फैक्ट है कि जो आप बाहर फेंक रहे होते हो हवा को, एक्सहेल्ड एयर जो होती है इट कंटेन्स मोर वाटर वेपर देन द इनहेल्ड एयर। उसमें ज़्यादा पानी का वाटर वेपर, ऐसा क्यों होता है बच्चा, क्योंकि वाटर वेपर आपके रेस्पिरेशन में निकल रहा होता है, आपके कार्बन डाइऑक्साइड और आपका पानी निकल रहा होता है, तो ये आपको एक्सहेल्ड एयर में ज़्यादा आपको पानी के वेपर ज़्यादा दिखेंगे। ठीक है, चलो, ओके, सो दिस इज द होल परसेंटेज दैट, कि बेसिकली अगर मैं आपको परसेंटेज में बताना चाहूँगी कितना एक्सहेल हो रहा है, कितना इनहेल हो रहा है, तो आप देखोगे इनहेल्ड एयर में आपका 21% आपका ऑक्सीजन है एंड कार्बन डाइऑक्साइड इज ओनली 0.04% जो आपके एयर में एक्चुअली परसेंटेज है। ठीक है, एक्सहेल्ड में अगर आप देखोगे तो आप 16% ऑक्सीजन रखते हो बट 4.4 आप कार्बन डाइऑक्साइड निकाल देते हो, जो भी रिक्वायर्ड नहीं होता वो हम बाहर फेंक देते हैं। ठीक है, तो द एयर विच वी इनहेल एंड एक्सहेल इन अ मिक्सचर ऑफ गैसेज एंड द इनहेल्ड एयर इज रिच इन, दैट इज इनहेल्ड एयर में आपका ऑक्सीजन का परसेंटेज ज़्यादा है और एक्सहेल्ड में आपका क्या कहते हैं कि एक्सहेल में आपका एयर जो इनहेलिंग में नहीं था, आपका एक्सहेलिंग में कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ा हुआ है, दैट मीन्स आप एक्सहेल निकाल रहे हो। सिंस हमने कार्बन डाइऑक्साइड इतना लिया ही नहीं था तो ना उसमें क्वांटिटी इतनी ज़्यादा थी और ना रेस्पिरेशन के टाइम पे जो भी निकला होगा वही एड ऑन होकर बाहर निकल रहा है। ठीक है, तो परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन इनहेल्ड एंड एक्सहेल गैस कैन बी शोन है। ठीक है, सो लेट्स टॉक अबाउट नेक्स्ट थिंग, दैट इज ब्रीदिंग इन अदर एनिमल्स। वी नो अबाउट आवरसेल्व्स, let's just talk about the other animals, how they breathe, what type of respiratory organs they are using for the respiration. theek hai, so we are going to talk about the cockroaches, fishes, earthworms, mosquitoes, we are going to talk about all the other animals that are quite different from us. let's see, let's talk about cockroaches. now we have talked about this in 6th class for the body movements, kyunki body movement kya hoti hai, exactly ye move kaise karte hain. so insects like cockroaches, grasshoppers, etc have tiny holes on the sides of their body. द ओपनिंग्स आर कॉल्ड स्पायरिकल्स. ठीक है, स्पायरिकल्स क्या होते हैं आपके, इनके टाइनी होल्स होते हैं. ठीक है, इनके साइड बॉडी में आपको टाइनी होल्स दिखेंगे ऐसे. दे हैव स्पायरिकल्स एंड दे हैव एयर सैक्स एज वेल. जैसे हमारे एयर सैक्स लंग्स में थे ऐसे इनके भी होते हैं छोटे छोटे, एंड स्पायरिकल्स भी होते हैं जो एक्सचेंज ऑफ गैसेज यहीं से होता है बेसिकली इनका. तो आप इनकी बॉडी में देखोगे बहुत सारे स्पायरिकल्स हैं एंड दे आर कनेक्टेड टू अ नेटवर्क ऑफ थिन एयर ट्यूब्स, ट्रैची. तो ट्रैचियल ट्यूब्स जो हैं वो कनेक्ट करते हैं सारे स्पैरिकल्स को. स्पैरिकल्स होंगे बहुत सारे और उनको कनेक्ट करने के लिए ट्रैचियल ट्यूब्स अंदर होंगे कॉकरोचेस के. ठीक है, दिस इज हाउ ऑल द एयर सैक्स या स्पैरिकल्स आर कनेक्टेड विद ईच अदर. ठीक है, थ्रू देयर थिन एयर ट्यूब्स नोन एज ट्रैचिया. ठीक है, तो बेसिकली होता क्या है, जब ऑक्सीजन उनके अंदर जाता है स्पैरिकल्स के थ्रू, जो उनके छोटे छोटे होल्स हैं, इट डिफ्यूजेस इनटू द होल बॉडी एंड रीचेस टू एवरी सेल और द कॉकरोच बॉडी. हर सेल में जाके ऑक्सीजन जाके पहुंच जाता है. ठीक है, सिमिलरली कार्बन डाइऑक्साइड फ्रॉम द सेल्स एंटर इन द ट्रैचियल ट्यूब्स एंड मूव्स आउट थ्रू द स्पैरिकल्स. वो स्पैरिकल से, सी वी नीड समथिंग जिसमें एक्सचेंज ऑफ गैसेज हो सके. अब हमारे में तो क्या है, लंग्स के अंदर एयर सैक्स थे. ठीक है, इनके अंदर एयर सैक्स और स्पैरिकल्स दोनों हैं, जिसके वजह से उनके उनका जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो बाहर जा रहा है और ऑक्सीजन अंदर आ रहा है और पूरी बॉडी में वो यूटिलाइज कर रहे हैं. सो ब्लड इन दिस एनिमल्स डू नॉट, अब इनके ब्लड में हीमोग्लोबिन पिगमेंट नहीं होता. हमारे अंदर क्या है, हमारे RBCs के अंदर, रेड ब्लड सेल्स के अंदर हीमोग्लोबिन इज प्रेजेंट और हीमोग्लोबिन ही कैरी कराता है ऑक्सीजन गैस पूरी बॉडी में. अब इनके अंदर तो हीमोग्लोबिन है नहीं, तो कौन सा ब्लड क्या कौन ट्रांसपोर्ट कर रहा है. हीमोग्लोबिन से ही हमारा रेड कलर होता है ब्लड का, तो दे
cannot carry oxygen to all the parts of the body. Therefore, transport of air takes place through spiracles, and the tracheal system are also only seen in the insect and not in any other group of animals. तो ये टाइप जो सिस्टम है पूरा रेस्पिरेटरी का, ये आपको इंसेक्ट्स में दिखेगा. और इनके पास हीमोग्लोबिन नहीं कैरी करवाने के लिए, तो स्पेरिकल्स कैरी करवाते हैं सारा ऑक्सीजन पूरी बॉडी में हर सेल तक. ठीक है, तो यहाँ पर मेन कॉम्पोनेंट कौन है ट्रांसपोर्टेशन के लिए? स्पेरिकल्स. ठीक है, ओके, लेट्स टॉक अबाउट अर्थवॉर्म. अर्थवॉर्म की अगर मैं बात करूँ, ऑल द अर्थवॉर्म एंड लीचेस दे ऑल्सो एब्जॉर्ब द एटमोस्फेरिक ऑक्सीजन थ्रू द मॉइस्ट स्लिमी स्किन. ये आपको दिखेगा बहुत स्लिमी चिपचिपी सी इनकी स्किन होती है, उसी के थ्रू ये ऑक्सीजन लेते हैं. ठीक है, सो और आप सबको पता है कि गैसेस कैन ईजिली पास थ्रू स्लिमी थिंग्स. बहुत आराम से स्मूथ स्लिमी थिंग्स के अंदर आपकी गैसेस अंदर पहुंच जाती है. सो यस, अर्थवॉर्म में बहुत आराम से पहुंच जाता है. दे हैव देयर मॉइस्ट एंड स्लिमी स्किन सो दैट द एक्सचेंज ऑफ गैसेस कैन टेक प्लेस. ठीक है, ओके, सो दे एब्जॉर्ब द एटमोस्फेरिक ऑक्सीजन थ्रू देयर मॉइस्ट स्किन एंड ट्रांसपोर्ट इट थ्रू द ब्लड टू ऑल द सेल्स. ठीक है, तो ये अपने सेल्स तक कैसे पहुंचाते? थ्रू द मॉइस्ट स्लिमिंग स्किन. चलो, फिशेस की अगर मैं बात करूँ, ब्रीदिंग अंडर द वाटर, वी कैन नॉट ब्रीद अंडर वाटर. आई विश हम कर पाते, बट वी नीड सम काइंड ऑफ ऑक्सीजन सिलेंडर एंड सम सिस्टम फॉर द ब्रीदिंग. हम पानी के थ्रू ऑक्सीजन नहीं ले सकते, हम पानी से ऑक्सीजन नहीं ले सकते. उसके अंदर होता है डिजॉल्व ऑक्सीजन. उसके अंदर क्या होता है आपका? डिजॉल्व ऑक्सीजन. ठीक है, तो पानी के अंदर जो डिजॉल्व ऑक्सीजन होता है वो फिशेज या अदर ऑर्गेनिज्म जो पानी के एक्वेटिक स्पीशीज हैं वो पानी के अंदर घुला हुआ ऑक्सीजन यूज करते हैं और हम हवा से लेते हैं. वो हवा से नहीं ले रहे, हवा वाला जो ऑक्सीजन है वो पानी में डिजॉल्व होने के बाद वो ले रहे हैं. तो बेसिकली उनके जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स है वो कुछ ऐसे हैं कि वो पानी से ऑक्सीजन एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं. बट हमारे अंदर ऐसे रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स नहीं है कि हम पानी से ऑक्सीजन को एक्सट्रैक्ट कर सकें. तो दे हैव द गिल्स, बेसिकली दे हैव द गिल्स. और इनके अलावा भी बहुत सारे एक्वेटिक स्पीशीज में गिल्स ही होता है. ठीक है, तो होता क्या बच्चा कि गिल्स के अंदर जो है बहुत सारे ब्लड वेसल्स हैं. दे आर एक्चुअली प्रोजेक्शंस ऑफ स्किन एंड ब्लड वेसल्स फॉर एक्सचेंज ऑफ रेस्पिरेटरी गैसेस. तो उनके अंदर क्या है? ब्लड वेसल्स. ठीक है, आई एम टॉकिंग अबाउट द गिल्स. एक्सचेंज ऑफ रेस्पिरेटरी गैसेस हैपन्स because of the blood vessels in fishes. So fishes breathe by taking the water, अंदर ले लेती है, मुँह से पानी ले लेती है अंदर. ठीक है, बहुत सारा, and sending it to the gills. तो वो क्या करती है? पानी swallow करती है अंदर and वो gills तक पहुँच जाती हैं. ठीक है, जितना भी oxygen dissolved होगा पानी में वो extract हो जाता है. ठीक है, and जितना भी oxygen, जितना भी extract हो चुका है वो यूटिलाइज करते हैं, हर सेल तक पहुँचाते हैं. ठीक है, और फिर उससे वो रेस्पिरेशन करते हैं. तो बेसिकली होता क्या है, पानी बहुत सारा ले रहे हैं. ठीक है, जिसमें आपका ऑक्सीजन अभी डिजॉल्व्ड है, फिर उन्हें गिल्स तक पहुंचाया, गिल्स से पहुंचा के उन्हें ऑक्सीजन को एक्सट्रैक्ट करा पानी से और वो पूरी बॉडी में ब्लड वेसल्स के थ्रू पहुंचा दिया. दिस इज हाउ दे रेस्पायर. आगे बढ़ते हैं. अब हम उन एक्वेटिक स्पीशीज की बात करते हैं जिनमें गिल्स नहीं है, जिनमें लंग्स है. बेसिकली दे हैव लंग्स लाइक अस. तो अगर बात करूँ डॉल्फिन्स एंड व्हेल्स की, दे लिव इन वाटर बट अनलाइक फिशेस दे डू नॉट यूज गिल्स फॉर द रेस्पिरेशन. दीज प्रोसेस ऑफ नॉस्ट्रल्स विच आर कॉल्ड ब्लो होल्स. आपके ब्लो होल्स होते हैं उनके, डॉल्फिन एंड व्हेल्स के. तो ये नॉस्ट्रल्स हैं, नाम क्या है? ब्लो होल्स. देयर ब्लो होल्स आर लोकेटेड ऑन द अपर पार्ट्स ऑफ देयर हेड्स एंड दीज एनिमल्स ब्रीद इन थ्रू देयर नॉस्ट्रल्स एंड लंग्स. तो इनके दो चीज़ें यूज होती हैं, नॉस्ट्रल्स जिसे हम कहते हैं ब्लो होल्स एंड लंग्स. दो चीजें यूज होती है फॉर द रेस्पिरेशन. सो डॉल्फिन्स एंड व्हेल्स कम टू द सर्फेस ऑफ द सी वाटर फ्रॉम टाइम टू टाइम टू ब्रीद इन एयर. तो आपने कई बार देखा होगा डॉल्फिन्स एंड व्हेल्स टाइम टू टाइम सर्फेस के ऊपर आके सांस लेती है. सिंस दे हैव लंग्स दे कैन टेक आउट द ऑक्सीजन फ्रॉम द एटमोसफेयर. वी हैव लंग्स, हम भी हवा से ऑक्सीजन ले लेते हैं, हम पानी से नहीं लेते, बट दे कैन टेक द ऑक्सीजन फ्रॉम एटमोसफेयर लाइक अस. इसलिए उनको सर्फेस में बार बार आना पड़ता है सिंस दे आर नॉट यूजिंग गिल्स. ओके, तो डॉल्फिन्स एंड व्हेल्स कम टू सर्फेस एंड दे ब्रीद एंड समटाइम्स व्हेल्स रिलीज अ फंक्शन ऑफ वाटर दैट मूव्स अपवर्ड्स लाइक अ स्प्रे. आपने देखा होगा व्हेल भी कई बार छोड़ती है पानी ऊपर को, उनका जो ऊपर का सैक होता है, ठीक है, जो ब्लो होल होता है उससे कई बार पानी बहुत प्रेशर से फेंकती है ऊपर और पूरा ऐसा लगता है फाउंटेन के तरह व्हेल से निकल रहा है. दिस इज बिकॉज व्हेन अ व्हेल ब्रीथ्स एयर आउट ऑफ इट्स ब्लो होल इट अपीयर्स एज अ स्प्रे और अ मिस्ट. ठीक है, जिसे हम कहते हैं स्पॉट.
इट कैन बी सीन बाय माइल्स अवे. अगर वेल वैसी बहुत बड़ी होती है, अगर वो ऐसे पानी फेंक रही हो स्प्रे की तरह, जब वो पानी के थ्रू ब्रीथ करती हैं तो पानी जब बाहर फेंक रही है ब्लो होल से, तो वो कह रहा है अभी वो अंडर वाटर है, अभी वो अंडर वाटर है. ठीक है, वो सांस ले रहे हैं और वो क्या कर रहा है, पानी को बाहर फेंक रहे हैं ब्लो होल से. तो उससे क्या हो रहा है, फाउंटेन निकल रहा है बहुत बड़ा. ठीक है, सो ब्लो होल्स आर सराउंडेड बाय मसल्स ऑल्सो एंड दैट दे कीप द होल्स क्लोज व्हेन द व्हेल्स और डॉल्फिन्स आर अंडर वाटर. ठीक है, तो होता क्या है, जब तक वो अंडर वाटर है तब तक तो वो बंद रहेगा प्रॉपरली. ठीक है, ओपन तभी होगा जब वो सर्फेस में आने लग जाते हैं और वो पानी ऊपर फेंक देते हैं. ठीक है, सो व्हेन द एनिमल्स आर एट द सर्फेस दे नीड टू ब्रीथ. ओके, दिस इज द होल प्रोसेस. बेसिकली क्या हो रहा है, जब तक वो अंदर है तब तक ये बंद रहेगा, बट जैसे ही ऊपर आएंगे वो ऐसे छोड़ देते हैं एंड दे टेक द ऑक्सीजन इन फॉर द ब्रीदिंग. नाउ रेस्पिरेशन इन प्लांट्स, वी हैव ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट रेस्पिरेशन प्लांट्स, दिस इज द लास्ट टॉपिक. वी ऑल नो अबाउट द फोटोसिंथेसिस जो कि सनलाइट की प्रेजेंस में ही होता है, ओनली एट द डे टाइम. बट वॉट अबाउट रेस्पिरेशन, क्या रेस्पिरेशन सिर्फ नाइट में होता है? बिल्कुल नहीं, रेस्पिरेशन डे में भी होता है, नाइट में भी होता है. दे रिक्वायर ऑक्सीजन फॉर द रेस्पिरेशन एट बोथ टाइम्स, डे एंड नाइट. ऐसा तो है नहीं कि मैं सिर्फ रात को रेस्पिरेशन कर रही हूँ, दिन में भी और वो रात को भी रेस्पिरेशन करते हैं. बट फोटोसिंथेसिस आपका सिर्फ दिन में होता है बिकॉज वी नीड सनलाइट फॉर द फूड, दे नीड सनलाइट फॉर द फूड. सो ये फोटोसिंथेसिस आपका डे टाइम में होगा प्लांट्स के अंदर, बट रेस्पिरेशन हैपन्स बोथ टाइम्स. सो इट इज नथिंग बट टेकिंग द ऑक्सीजन एंड गिविंग आउट कार्बन डाइऑक्साइड. ठीक है, सो ऑक्सीजन फ्रॉम द एयर एंटर्स इनटू द लीव थ्रू द स्टोमेटा एंड रीचेस इनसाइड ऑल सेल्स एंड डिफ्यूजेस व्हाइल कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूसेस डिफ्यूजेस. सारा डिफ्यूजन आपका लीव के थ्रू ही होता है एंड लीफ में हम सबको पता है स्टोमेटा होता है फॉर द एक्सचेंज ऑफ गैसेस. तो इसी के थ्रू हो रहा है, स्टोमेटा के थ्रू, जो छोटे छोटे स्टोमास हैं, छोटे छोटे पोर्स हैं, उसी के थ्रू एक्सचेंज ऑफ गैसेस इज अकरिंग. ठीक है, चलिए, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस सेशन. लेट मी टेल यू द गुड बेनिफिट्स दैट यू कैन गेट फ्रॉम माई अकेडमी आफ्टर टेकिंग द प्लस सब्सक्रिप्शन. यू कैन लर्न फ्रॉम द कम्फर्ट ऑफ योर होम, यू हैव अनलिमिटेड एक्सेस टू ऑल द कोर्सेज, यू गेट द एजुकेशन फ्रॉम द टॉप एजुकेटर्स इन ऑल ओवर द इंडिया. ठीक है, रेगुलर डाउट सॉल्विंग होगा, सिंस वी डोंट वॉन्ट कि आपके कोई भी डाउट्स रह जाए. एग्जॉस्टिव कवरेज होगा पूरे सिलेबस का, मेंटोरशिप होगा, गाइडेंस होगा, स्टडी मटीरियल यू गेट द PDF, practice test, ठीक है, live test series and also the batch courses are there. So everything you get from the plus subscription and let me show you the prices. 3 months में it is 7500, no cost EMI is there. 6 months, 12 months, 15 months का आप देख सकते हैं and if you use my code you get 10% off. Iconic में features कुछ ऐसे हैं बच्चा, plus के साथ साथ, plus के जितने benefits है उसके साथ साथ आपको एक personal mentor मिलेगा, live doubt solution मिलेगा, weekly report मिलेगी आपके हाथ में of all the performances, आप कैसा कर रहे हो, ठीक है, आपका parents का connection रहेगा, study planning रहेगा, आपको study planner दिया जाएगा, all benefits are there in iconic subscription. तो ये जिनको special attention चाहिए, you need more, you can get iconic subscription and इनके prices है 3 months के 12,000, 6 months के लिए 17,000 एंड एवरी थिंग यू कैन सी. बहुत सारे पैकेज हैं सो दैट यू गेट ऑल दी ऑप्शंस एंड यू कैन स्टिल यूज माई कोड SMRANA टू गेट 10% ऑफ ऑन एनी सब्सक्रिप्शन. सो डू लाइक द वीडियो, शेयर विद ऑल योर फ्रेंड्स एंड सब्सक्राइब द चैनल टू गेट ऑल द अपडेट्स. थैंक यू सो मच एंड प्लीज टेक केयर ऑफ योरसेल्फ. लेट्स क्रैक इट विद अनअकैडमी. बाय बाय.